العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و صحبہ و بارک و سلم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلات کے بعد اللہ تعالیٰ کا شکر کہ اس نے ہمیں ماہ رمضان عطا فرمایا۔ آج پاکستان میں اس سال ماہ رمضان کی 10 تاریخ ہے، پہلا عشرہ، پہلے 10 دن مکمل ہو رہے ہیں۔ اس مہینے کا پہلا عشرہ رحمت، ہم رحمت میں اللہ کی آ گئے، اب ہم نے مغفرت کی طرف بڑھنا ہے اور پھر جہنم سے آزادی، آگ سے آزادی حاصل کرنی ہے۔ 10 رمضان المبارک یوم وصال ہے ام المومنین حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا، جو سب سے پہلے اسلام لانے والی خاتون ہے، جنت کی عورتوں کی سردار ہے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت سیدہ فاطمہ زہرا کی ماں، حسنین کریمین کی نانی جان ہے، اللہ تعالیٰ ان پر کروڑوں رحمتیں فرمائے۔ یوم باب الاسلام سندھ والے آج کا دن مناتے ہیں کہ آج کے دن اس خطے میں وہ مسلمان مجاہد محمد بن قاسم آیا اور یہاں اسلام کے جھنڈے لہرائے۔ والد صاحب قبلہ رحمت اللہ علیہ کراچی تشریف لائے تھے تو دیکھا کہ یہاں کے لوگ
ماہ رمضان میں زکوٰۃ دیتے ہیں. مقصد یہ ہوتا ہے کہ زکوٰۃ بھی ادا ہو جائے, رمضان میں دینے کا ثواب زیادہ ہوتا ہے. آپ ایک روپیہ اللہ کی راہ میں دیتے ہیں, آپ کو ہزار روپے کا ثواب ہوتا ہے. تو لوگ زیادہ ثواب کے لیے ماہ رمضان میں زکوٰۃ دیتے ہیں. تو والد صاحب نے رمضان المبارک کے دوسرے جمعے کو زکوٰۃ کے موضوع پر خطاب رکھا, وہی سلسلہ جاری ہے. آج انشاءاللہ زکوٰۃ کے حوالے سے گفتگو کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا وہ مجھے حق بیان کرنے, ہم سب کو حق سن کر اس کو قبول کرنے, اس پر عمل کرنے اور اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. میری کوشش ہوتی ہے زیادہ سے زیادہ معلومات لوگوں کو پہنچے, مگر ماہ رمضان میں فرمائشی پروگرام شروع ہو جاتا ہے, لوگ فون کر کے, واٹس ایپ پہ چٹیاں لکھ کے فلانا واقعہ سنا دیں, فلاں شعر سنا دیں, فلاں بات سنا دیں. دور سے سننے والے شاید سمجھتے ہوں گے کہ ان کو اور کچھ آتا نہیں ہے, وہی سناتے ہیں, حالانکہ وہ فرمائش ہوتی ہے. بہرحال رمضان میں اس خیال سے کہ لوگ زیادہ آتے ہیں, محبت سے تعاون کرتے ہیں, فرمائشیں کرتے ہیں, تو ان کی کچھ فرمائشیں بھی انشاءاللہ پوری کر دوں گا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, اور جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. سورہ بقرہ قرآن کی ترتیب میں دوسری سورت ہے. اس میں شروع میں مسلمانوں کی چھ نشانیاں بیان ہوئی ہیں, الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون. یہ چھ نشانیاں بیان ہوئیں, ان میں سے یہ بھی کہ جو ہم نے ان کو دیا ہے ایمان والوں کو, وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں, اس میں سے یعنی اللہ کی راہ میں دیتے ہیں, رب کے دیے میں سے. رزق کہتے ہیں دی ہوئی چیز, عطیہ, اللہ کی عطا جو ہمیں ملی. تو یہ مسلمان کی نشانی ہے کہ وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے. دوسری جگہ فرمایا, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, ہرگز نیکی کو نہیں پہنچ سکتے جب تک اللہ کی راہ میں اپنی پسندیدہ چیز کو خرچ نہیں کرو گے. اپنی پسندیدہ چیز اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے تو نیکی کو پہنچو گے. قرآن میں جہاں حکم ہے نماز کا, وہاں زکوٰۃ کا بھی حکم ہے. اقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ, نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو. یہ لفظ زکوٰۃ کا قرآن میں 32 جگہ آیا ہے, 32 ٹائمز. زکا, یزکو, زکا ان, اس کے معنی ہیں بڑھنا, پھلنا, پولنا. لوگ سمجھتے ہیں شاید زکوٰۃ دیں گے مال کم ہو جائے گا, لفظ ہی بتا رہا ہے زکوٰۃ دینے سے کم نہیں ہوگا, بڑھے گا, پھلے گا, پھولے گا. اور جس کو اللہ پر یقین ہے وہ گھبراتا اونچی. آپ کو حالانکہ ایک صاحب بار بار کہتے ہیں گھبرانا نہیں,
मगर हर वक़्त वो आपके साथ हरकतें वो कर रहे हैं जिससे आप सिर्फ घबरा भी नहीं रहे, परेशान भी हो रहे हैं। मगर अल्लाह पर जिसको यकीन है वो जानता है अल्लाह के वादे सच्चे हैं, अल्लाह के वादे सच्चे। वमन अस्दकु मिनल्लाहि क़ीला, अल्लाह से ज्यादा सच कोई बोलता नहीं। ज़कात किसको कहते हैं? अपने माल के एक मखसूस खास हिस्से का, जो आपके पास माल है उसके एक खास हिस्से का खास शर्तों के साथ, आपके माल का एक खास हिस्सा खास शर्तों के साथ किसी मुस्तहिक को देकर मालिक बनाना, मखसूस शराइत के साथ अपने माल के एक मखसूस हिस्से का किसी मुस्तहिक को मालिक बनाना, इसको कहते हैं तमलीक, मालिक बनाना। ये अल्लाह के लिए है, किसी और के लिए, यानी किसी को अपने माल के खास हिस्से का मालिक बना देना, इसको क्या कहते हैं? ज़कात। इसका नाम सदका भी है, इसका नाम सदका, इसका नाम सदका भी है। सदका वाजिबा और सदका नाफिला। वाजिबा वो जो अदा करना ज़रूरी है, नाफिला आप अपनी मर्जी से किसी को वैसे कभी खाना खिला दें, कपड़े दे दें, पैसे दे दें, अल्लाह के लिए वो आप पर लाजिम नहीं है, आप देते हैं अल्लाह की राह में, वो नाफिला। आपने कोई देख पका दी, ग्यारहवीं शरीफ की नियाज कर ली, इस तरह ये सदका नाफिला, वो अमीर गरीब सब खा सकते हैं। सदका वाजिबा सिर्फ मुस्तहिक लोगों का हक है, जो मुस्तहिक है, मुस्तहिक के माने ही उसको पहुंचना चाहिए जो हक रखता है, नादार कमजोर लोग, उनको सदका वाजिबा जाएगा मुसलमान को, सदका नाफिला किसी को भी दे सकते हैं। लेकिन जो ज़कात है, जो फितरा है, जो सदका वाजिबा है, वो गैर मुस्लिम को दे सकते। ऊंची जोर से याद कर लें, इस हवाले से आपको शुभ ना रहे। मैं मसाइल भी समझाऊंगा आपको, तफसील भी बताऊंगा, ताकि आपको सब कुछ जो ज़रूरत की बातें हैं वो याद हो जाएं। हमें हुक्म दिया गया और बताया गया कि ये इस्लाम का माली निज़ाम है, इस्लाम का माली निज़ाम है। जिनको अल्लाह ने ज़्यादा दिया है उनसे लेकर जो कमज़ोर हैं उनको देना, उनके लिए आसानी करना। दौलत जमा करते रहें आप, खर्च ना करें तो लोग आपके दुश्मन हो जाएंगे। आप खर्च करेंगे तो जिन पर खर्च करेंगे वही आपके दोस्त बन जाए। अल्लाह की राह में देना है, आपने पल्ले से कुछ नहीं देना, खुद से कुछ नहीं देना, अल्लाह के दिए में से देना है। आप कहेंगे नहीं जी, मैं कारोबार करता हूं, मैं मेहनत करता हूं, मजदूरी करता हूं, खेती बाड़ी करता हूं, मैं कमाता हूं। तो आपको ये बदन किसने दिया? मेहनत की कुव्वत जो आप लगाते हैं वो किसने दी है? दिमाग किसने दिया है? तो अल्लाह का ही दिया हुआ है। आप सिर्फ बीज बोते हैं, वो बीज भी आपका अपना नहीं होता, वो भी रब ने ही दिया है, वो बोते हैं, उसमें से सारा फिर काम कौन करता है? अल्लाह ही करता है। आप सिर्फ देखते हैं नहीं जी मैंने ये किया, मैंने हल चलाया, मैंने पानी दिया, तो ये पानी किसने दिया है? ज़मीन किसने बनाई है? अल्लाह ना उगाए तो आप उगा सकते हैं? तो अल्लाह ही दे रहा है, हम अल्लाह के दिए में से खर्च करते हैं,
अपना कुछ देते नहीं, तो जब अपना है नहीं तो देते हुए हमें तंग दिल होना चाहिए, ऊंची खुश दिल होना चाहिए कि या अल्लाह तेरा शुक्र है तूने इस लायक बनाया कि हम दे सकते हैं, मांगने वाले नहीं है बल्कि देने वाले। अल्लाह से मांगें और बंदों को उसकी मदद करें, दें। ये इस्लाम का माली निज़ाम अल्लाह ताला की तरफ से है और इसमें हम सबको याद रखना है कि हमारे लिए भलाई है, हमारे मुआशरे में खूबियां हैं। तो माह रमदान में सवाब की नियत से, ज़्यादा सवाब की नियत से लोग अदा करते हैं। मैं इंशाअल्लाह आज इस हवाले से गुफ्तगू करूंगा। पहले कुछ बातें आपके सामने कर दूं, फिर मसले बयान करता हूं। इस्लाम ने दौलतमंद को बुरा नहीं कहा। हमारे दीन इस्लाम में मालदार होना, दौलत वाला होना ये बुरी बात नहीं है। दौलत की मोहब्बत होना ये बुरा है। आप मालदार हैं, अल्लाह ने आपको माल दिया है, अच्छी बात है, लेकिन आप दिल में उसकी मोहब्बत लेकर बिगड़ जाएं, क्योंकि जिसके दिल में माल की मोहब्बत आ जाती है वो बिगड़ जाता है, किरदार बिगड़ेगा, मिजाज बिगड़ेगा, तौर तरीके बिगड़ेंगे, फिर उसमें भलाई रहती नहीं। तो दौलतमंद बुरा नहीं है, दौलत का चाहने वाला, उसका गुलाम जो है वो बुरा है। दुनियादार बुरा नहीं है, दुनिया परस्त बुरा है। बात समझ में आ गई? आप कमाएं कि मेरे पास ज्यादा हो, मैं लोगों के काम आऊं, अपने घर वालों को भी खिलाऊं, दूसरों को भी खिलाऊं, तो ये आपकी सोच और इसमें कमाना कोई बुरी बात नहीं है। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, नाजायज कमाई, आप काम जो कर रहे हैं वो नाजायज हो या आमदनी नाजायज हो, उससे मना किया गया है। आपका रिज्क अल्लाह की तरफ है, अल्लाह के जिम्मे करम है, वो आपको मिलेगा, रिज्क आपको खुद ढूंढेगा, मगर तरीका क्या इख्तियार करना है, किस तरीके को आपने इख्तियार किया है, सही किया है, सही वक्त पर किया है, वो आपका इंतखाब है। जो आपके हिस्से में रिज्क है वो आपको पहुंचेगा, वो आपको, और जो इनाम होता है वो लिखा नहीं जाता, जो इनाम होता है वो, मसलन आपको लोग बताते होंगे फलां नेकी करो रिज्क बढ़ता है, जुमे के दिन मस्जिद में जो सबसे पहले आता है, जो बाद में आता है, दोनों का मामला एक जैसा नहीं, जो शुरू में आया उसको ऊंट की कुर्बानी का सवाब, जो देर से आया गाय की, फिर उसके बाद बकरे की, फिर उसके बाद मुर्गी की, जो आखिर में आता है उसको सिर्फ अंडे का सवाब मिलता है, और जो उसके बाद भी आए खुतबा हो जाए तो उसको फिर सवाब नहीं मिलता, सिर्फ जुम्मा ही पड़ता है। और फरमाया जुम्मे के दिन रिज्क इनाम में मिलता है, तो इनाम लिखा जाता नहीं। ये जो बात कर रहा हूं मैं कि बंदे का रिज्क लिखा हुआ है वो उसको पहुंचेगा, और इनाम अल्लाह ताला की अता है, मेहरबानी है, उसका हिसाब किताब ऊंची कहिएगा। तो हमें सवाब का लालच होता है, हमें नेकी करनी चाहिए और खुशी से करनी चाहिए। अल्लाह हम सबको गैब के खजानों से कुशादा, आसान, बरकत वाला रिज़्क अता फरमाए। अब मैं ज़कात के हवाले से पहले कुछ मसाइल और फिर कुछ फजाइल गुफ्तगू करूँगा। हाजाते असलिया, ये जो लफ्ज मैं कह रहा हूं शुरू में ये याद कर ले, हाजाते असलिया, फिर कहिएगा,
हाजात जमा हाजत की, असलिया का मतलब जो आपकी असली ज़रूरतें हैं, हाजात नेसेसिटीज़, असली बेसिक जो ज़रूरी आपकी ज़रूरत की चीज़ें हैं और ज़रूरी है, उनको हाजात असलिया कहते हैं। ज़कात हाजात असलिया पर नहीं है, हाजात असलिया पर नहीं है, बल्कि उसके अलावा आपके पास जो कुछ है अगर वो एक ख़ास मकदार को पहुंच जाएगा तो उस पर आपको ज़कात है। तीन चीज़ों पर ज़कात, कितनी चीज़ों पर है याद करते जाएं, सोना, गोल्ड, ज़हब। सोना जिसको आप कहते हैं उर्दू में, ज़हब अरबी में, गोल्ड इंग्लिश में, और भी अगर आपके यहाँ कोई नाम है तो आपको बताओ। सोना, नंबर दो चांदी, फिजा, सिल्वर, उस पर अब करेंसी है आपके पास, नोट, तो चूंकि उससे सोना चांदी का आप कारोबार कर लेते हैं तो अब वो करेंसी भी नकदी आपके पास। तीसरी चीज सामान तिजारत, बेचने के लिए जो सामान जिससे कारोबार करते हैं वो सामान तिजारत। ये तीन चीजें, सोना चांदी, एक सोना दूसरा चांदी, नकदी इसी में आ गई क्योंकि इससे सोना चांदी लेते हैं, और सामान तिजारत। इन पर 40वां हिस्सा, कौन सा हिस्सा, तो 100 पर कितना हो गया, 2.5, 1/40 पर 1, दूसरे 40 पर 2 हो गए, 20 पर आधा, तो 100 पर कितना हुआ, 2.5%, 2.5%। ये होगा सोना चांदी नकदी सामान तिजारत। पैदावार, अगर किसी के पास ज़मीनें हैं तो उनके पैदावार है उस पर 10वां हिस्सा उन्होंने देना है। जिन्होंने जानवर पाले हुए हैं, फार्म बनाए हुए हैं, कैटल फार्म या जितने भी, तो उनको तादाद पर होता है, खेत वाला 10वां हिस्सा देगा। जानवरों पर तादाद के हवाले से 5 ऊंट से कम है तो कोई उसको ज़कात नहीं, 40 बकरियों से कम है तो ज़कात नहीं, 30 गाय से कम है तो ज़कात नहीं। लेकिन चूंकि आप लोग शहरी लोग हैं, जानवरों का या पैदावार का इतना मसला नहीं, तो मैं वही मसले आपको बताऊंगा। निसाब, आप ये लफ्ज़ ज़रा मेरे साथ दोहरा लें, नून स्वाद, अलिफ बे, निसाब, फिर कहिएगा, ये क्या मतलब है इसका, कि आपके पास जो कुछ है उसको अगर हम जोड़ें जमा करें तो बनेगा निसाब। क्या बनेगा, कि आपके पास क्या क्या है, कितना पहुंचा हुआ है, उस निसाब पर ज़कात होगी। तो जो निसाब वाला होगा उसको कहेंगे साहिबे निसाब, कि ये ज़कात देने के काबिल है, क्योंकि ज़कात का एक निसाब है, ख़ास तादाद है, तो वो तादाद आपके पास अगर हो गई तो उसको निसाब कहेंगे और आप साहिबे निसाब। तो आप अब सुन ले कि साहिब निसाब कौन है। मैं एक बात कहना चाहता हूं, एक जमाना था सोने की कीमत क्या थी और चांदी की कीमत क्या थी। अब सोने की कीमत कहां पहुंच गई है, चांदी की कीमत उतनी नहीं है, क्या इसमें किया जाए, क्या मसला है। उस जमाने में जो सोना था वो इतना महंगा नहीं था, अब निसाब जो है वो चांदी का भी है सोने का भी है,
मसाइल सुना रहा हूं, समझ ना आए तो बाद में पूछ लीजिएगा। 7.5 तोले सोना, आपके यहां तोला माशा था, अब आ गए आपके यहां ग्राम। आशारी निजाम ले लिया है, जिन्होंने ये दिया वो उसी पुराने पे हैं, आपको इस नए पे लगा दिया है। वहां अभी भी वही गैलन है, वही सेर है, आपको इस पे लगा दिया। तो ये 7.5 तोले सोना जो मैंने हिसाब लगाया 87.48 ग्राम, अगर मेरा ये जोड़ना गलत है तो कोई मुझे सही करके बता दे, यानी 87.48 ग्राम अगर किसी के पास सोना है तो वो साहिबे निसाब है। वो क्या है? 52.5 तोले चांदी, ये बनती है 612.36 ग्राम चांदी अगर किसी के पास है तो ये भी साहिबे निसाब हो जाएगा। अब ध्यान से मेरी बातें, थोड़ा सा सोना, मामूली थोड़ी सी चांदी, भले से एक अंगूठी हो, थोड़े से नकद रुपए, कुछ सामान तिजारत, ये सब मिलाकर कि आपके पास सोने की एक बाली है, चांदी की एक अंगूठी है, इतने हजार रुपए हैं, इतना सामान तिजारत, ये सब मिलाकर ये जो मैंने निसाब बताया इसकी कीमत को या इसको पहुंच जाए तो ऐसा शख्स साहिबे निसाब होगा। क्या होगा? यानी उसको जकात देनी हो जाएगी। जो पहले हमारे फतवे थे सुन लें, वो सुना रहा हूं ताकि ये ना कहें कि नई बात, सोना भी हो और चांदी भी हो और निसाब कामिल हो, यानी जो मैंने बताया वो निसाब दोनों का, 52.5 तोले चांदी भी है, 7.5 तोले सोना भी है। तो ये जरूरी नहीं कि सोने को चांदी और चांदी को सोना करार देकर जकात दी जाए। दोनों की मजमूई मालियत अगर 10 तोले यानी 52.5 तोले चांदी के बराबर हो गई, 10 तोले कह गया, 52.5 तोले चांदी के बराबर दोनों की सोना चांदी की मालियत हो गई तो जकात का निसाब हो गया। अब ध्यान से सुन लो, एक जमाना होगा 7.5 तोले सोना जितने का आता होगा उतने ही पैसों की 52.5 तोले चांदी आती होगी। अब सोने को लग गए पर, तो हम 52.5 तोले चांदी जो असल निसाब जहां से शुरू होता है उसी को निसाब मानेंगे, उसी को निसाब मानेंगे। चांदी की कीमत का सोना फर्ज कर लें और सोने का निसाब पूरा हो जाए, सोने की कीमत की चांदी फर्ज कर लें और चांदी का निसाब पूरा हो जाए तो जकात फर्ज हो जाएगी, वरना नहीं। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, बहुत से लोग नहीं समझते इस बात को, 10 तोले चांदी है किसी के पास, 1 तोला सोना है, 1,000 रुपया नकद है, सारा मिला लिया 52.5 तोले चांदी की रकम को पहुंच जाएगा तो जकात शुरू हो जाएगी। समझ आ गई बात? पूछ रहा हूं, समझ आ गई? 52.5 तोले चांदी इस वक्त जितने की मिल रही है वो आपका निसाब होगा, इसके बराबर आपके पास ये चीजें हैं तो आप साहिबे निसाब हैं। ठीक है, माले तिजारत है आपके पास, गोदाम में रखा हुआ है, दुकान में रखा हुआ है, घर में रखा हुआ है, माले तिजारत है, उसकी कीमत जितना आपके पास माले तिजारत है उसकी कीमत लगाएं उतना ही आप पर कर्ज हो, जितना सामान है उतना ही कर्ज है, या आपके पास कैश नकद रकम हो
और उतनी ही रकम के आप मकरूज हों, तो कर्ज की रकम निकाल कर बाकी देके या वहाँ पर जो आपके पास सामान है उतनी कीमत अगर उसमें से कर्ज वाली निकाले, तो जो बाकी नकदी या माल तिजारत है अगर वो निसाब को पहुंच गया तो ज़कात देनी होगी। 100 रुपया आपके पास है, 80 रुपये आपने कर्ज देना है, तो बाकी क्या बचे? 20 समझाने के लिए। तो अब वो 20 को बाकी चीज़ों से मिला के देखेंगे तो आपके पास अगर इतना हो जाए कि आपका निसाब बन जाता है तो आपने ज़कात देनी है। आपका कोई माल था वो ज़ाया हो गया, हलाक हो गया, आग लग गई, जल गया, या कहीं उसमें कोई चीज़ खराबी आ गई, यानी मालिक ने खुद ऐसा कुछ नहीं किया कि वो हलाक हो जाए जैसे आजकल लोग कर देते हैं, खुद आग लगा देते हैं इंश्योरेंस वालों से लेने के लिए, या मालिक के फेल के बगैर जो माल ज़ाया हो गया उसकी ज़कात नहीं देनी, वो साकित हो गई जिस कदर हलाक हुआ, बशर्ते कि आपने खुद हलाक न किया हो। आपने किसी आदमी को कर्ज दिया था, वो जिसने कर्ज लिया था उसकी हालत क्या कहते हैं? पतली हो गई। आजकल ये जुमला कहते हैं जी हालत पतली हो रही है, मुफलिस है वो, उसके पास देने को नहीं कि वो आपके वापस लौटाए, कर्ज उसने आपसे लिया, आप उसको टोटल मुआफ़ कर दें तो उतनी ज़कात आपकी साकित हो जाएगी, यानी उसनी निसाब में से निकल जाएगी। नाबालिग बच्चे की मिल्कियत मिल्क पर ज़कात नहीं। बहुत से लोग चाल चलते हैं, बच्चों को मालिक बना देते हैं ज़कात से बचने के लिए, तो ज़कात से बचने के लिए ना बनाओ, वैसे उनकी मिल्क है तो उस पर ज़कात नहीं है। साल भर आप खैरात करते रहे, कभी आपने कपड़े दे दिए, कभी खाना दे दिया, कभी पैसे दे दिए, कभी कोई चीज़ दे दी, बाद में आप चाहते हैं कि जब मैं टोटल करूं ज़कात लिखने बैठूं तो वो सारा ज़कात में डाल लूं, ऐसा नहीं कर सकते। हाँ, अगर देते हुए नियत की थी ज़कात की तो ज़कात में शामिल करेंगे, वरना खैरात बाद में ज़कात में शामिल कर सकते नहीं। याद नहीं होता तो जब दे रहे हैं देते वक्त नियत ज़रूरी है, देते वक्त ऊंची अगर जोर से कह दें बड़ी में, मुझे तसल्ली हो गई कि आपको याद हो गया। नियत जरूरी है, कहना जरूरी नहीं है कि ये ज़कात है, नियत के मैं ज़कात दे रहा हूं वो आपने किसी भिखारी को दी है, किसी जिसको भी दी है जिसको लग सकती है, तो वो ज़कात शुमार कर सकते हैं, देते वक्त नियत नहीं थी बाद में उसको ज़कात में शुमार कर सकते नहीं। गल्ला गुड्स जिन अजनास कहते हैं, अब उसमें चावल दें आप, गंदम दें, जौ दें, दालें दें, आटा दें, तो गल्ला हो, कपड़ा ये जो आपके पहनने वाले सिला हुआ या बगैर सिला हुआ, बर्तन फर्नीचर, आप ज़कात में कीमत के हिसाब से दे सकते। आपने एक कपड़ा लिया 500 रुपये गज, सिलाई दी उस पर जितनी भी 500 हज़ार दे दी, टोटल कीमत बन गई 2,000-2,500 बन गई, जोड़ा आपका तैयार। आपने कुछ अरसा पहन लिया, अब आप देना चाहते हैं तो जितना पहना है वो काट लें, आधी कीमत लगा लो, अगर ज़्यादा इस्तेमाल किया है और कम कीमत लगा लो, 2,000 रुपये का कपड़ा था उसमें 500 रुपये सिलाई दी, 2,500 आपने, अब उसमें से आधी कीमत सिलाई शामिल कर लो क्योंकि आपने वो भी लगाई है, तो अब जितना इस्तेमाल हो गया वो निकाल के
आप उतने पैसे का वो बतौर ज़कात दे सकते हैं। और औरतों के लिए तो ये बड़ा अच्छा नुस्खा है, क्योंकि उन्होंने ज़्यादा अरसा कपड़े नहीं पहनने होते। हदीस में आता है ना, औरत को ज़्यादा कपड़े बनाकर मत दो, घर नहीं बैठेगी, उसका जी चाहेगा मैं दिखाऊं दूसरों को। तो ज़्यादा कपड़े होंगे तो वो दिखाने के शौक में रहेगी, तो वो होता है ये जोड़ा सबने देख लिया मैं कितनी बार पहनूँ, तो उनको बहुत आसानी है कि वो जब कपड़ा देना चाहें तो ज़कात की नीयत कर लें, मगर जितना इस्तेमाल हुआ है उतने पैसे कम कर दें। इसी तरह आप लोग, कोई फर्नीचर है, कोई बर्तन है, आपका दिल चाह रहा है मैं नया सेट ले लूं, पुराना सेट दे दूं, तो आप उसकी कीमत जितना इस्तेमाल के हिसाब से वो कम करके आप वो भी ज़कात में दे सकते। ऊंची ये याद कर ले। खाना पकाया आपने, आप चाहते हैं मैं ज़कात में ये खाना दे दूं, आपने बुलाया जो गरीब लोग हैं उनको, यहां बैठो और बैठ के खाओ, ज़कात नहीं अदा होगी। खाना बुलाकर खिलाएंगे तो अदा, खाना उनको दे दें, खाना उनको वो खाएं बेचें उनको मालिक बना दें तो ज़कात अदा हो जाएगी। लेकिन कहा कि नहीं जी यहां बैठो और खाओ तो अदा नहीं होगी। ज़कात की नीयत से दिया तो आपको वो ले जाए, वो बेचे, वो खाए, वो किसी और को दे दे, वो मालिक हो गया तो अदा हो जाएगी। मालिक बनाना शर्त है, इसको तमलीक कहते हैं, मालिक बनाना शर्त। बगैर नीयत के अदा नहीं होगी। मुद्दत हौलाने हौल, साल गुजरे आपके माल पर, जरा ऊंची कह दें, याद हो गया या फिर कहलवाऊं? मसलन आज क्या तारीख है, 10 रमदान, आपने आज अपना हिसाब बना लिया, देखा कि आप साहिबे निसाब हैं, ठीक है, अगले साल 10 रमदान को आपने देखना है कि आपके पास कितना है। दरमियान में कम ज्यादा होता रहेगा, कभी बहुत ज्यादा हो जाएगा, कभी कुछ कम हो जाएगा। अगले साल इस तारीख को जितना होगा उस पर आपने ज़कात देनी है। बात समझ में आ गई, पूछ रहा हूं। अगर दरमियान में आप खत्म हो गए, जीरो हो गए और उसके बाद नहीं आया, तो अब आप थे साहिब निसाब, लेकिन उसके बाद साल नहीं गुजरा, दरमियान में साहिब निसाब नहीं रहे, तो अब आप पर ज़कात, यानी आखिर तक 2-3 महीने रहे, उसके बाद आखिर तक अगले साल तक आप साहिब निसाब नहीं हैं, तो आप पर ज़कात भी नहीं है। सुन लिया ना आपने मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, माले तिजारत, सामान कोई भी लेके रखा हुआ बेचने के लिए और बेचा नहीं है, आपके पास है तो वो आप शामिल करेंगे, बेच दिया है तो रकम शामिल करेंगे, इस्तेमाल के लिए लिया सामान खरीदा अपने इस्तेमाल के लिए, बाद में इरादा हो गया कि बेच दूं, जब लिया था उस वक्त नीयत बेचने की नहीं थी, बाद में बेचने की नीयत हो गई, तो उस पर ज़कात नहीं होगी। अगर नकद रकम मौजूद है तो ज़कात होगी, ठीक है ना। आपने लिया था इस्तेमाल के लिए, बाद में बेच दिया, फरोख्त के लिए आपने नहीं लिया था, बाद में इरादा कर लिया, तो ज़कात नहीं है। नकदी अगर है तो उस पर ज़कात होगी। कर्ज आपने किसी को दिया हुआ है, वो मकरूज इस काबिल नहीं कि कर्ज आपका वापस कर सके, ये सब के सब बड़े ध्यान से सुन लो, ये आप लोग बार बार पूछते हो, ये बहुत अहम बात आपको समझा रहा हूं। शरई तौर पर आपने किसी को पैसे दिए, आप उससे कहते हैं भाई तुमने वादा किया था वापस करो, वो कहता है मेरे पास नहीं है, जब होंगे दे दूंगा,
इनकार नहीं कर रहा, मगर क्या कह रहा है, जब होंगे। आपने भी देख लिया कि उसकी हालत ऐसी नहीं है कि उसके पास हों वो अदा कर दे। आप उससे वादा ले लो कि जब होंगे तो देगा ना, कहता जी बिल्कुल दूंगा। अब जितने पैसे आपने उससे कर्ज आपने जो दिया हुआ वापस लेने हैं, उतने ही पैसे बतौर ज़कात उसको दे। ज़कात की नीयत से उसको उतने ही पैसे दे। उसके हाथ में दे दिए, ले भैया, उसने ले लिए, हाथ में पकड़ लिए। अब आपने कहा, तूने कहा था कि जब तेरे पास होंगे दूंगा, अब तेरे पास है, दे मुझे। आपने ज़कात की नीयत से दिए, आपकी ज़कात अदा हो गई, पैसे आपने वापस लेने हैं, वो नहीं दे रहा, छीन सकते हैं। नहीं दे रहा तो पहले देने हैं, मालिक बनाना है, लेकिन अड़ी करे बाद में कि नहीं जी मैं नहीं दे रहा, आए मेरे वो भी खाना चाह रहा है, तो वो आप छीन सकते हैं। ये तरीका बताया है अपने कर्ज, क्योंकि आपके पास और पैसे नहीं है ज़कात के लिए, उसने आपका कर्ज दे नहीं रहा, वो दे तो आप आगे दें, तो उतने ही पैसे उसी को ज़कात के लिए दे दें, और उसको कहें कि जब हो गया तेरा हिसाब क्लियर, तो आपकी ज़कात भी अदा हो गई, कर्ज का मसला भी ख़त्म हो गया। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, हाजात असलिया क्या हैं, ताकि आपको बता दूं कि ज़कात किस पर है। ज़रा सुने, हमारा दीन इस्लाम कितनी हम पर मेहरबानी करता है। जिंदगी बसर करने के लिए ज़रूरी चीज़ें, उनको हाजात असलिया कहते हैं। आपका रिहायशी मकान, बेंगलो, फ्लैट, मकान एक है या दो हैं या तीन हैं या चार हैं, चार बीवियां होती हैं ना, तो चार मकान हो गए, हो सकता है चार शहरों में बनाए हों। आपके रहने के लिए जो मकान है उन पर ज़कात नहीं है। आपके पास कपड़े हैं, अलमारियां भरी हों, भले कमरे भरे हों, आपके लिए हैं, आपने जवाब देना है, लेकिन उन पर ज़कात नहीं। जो पहनने के लिए आपके कपड़े हैं, वो दो जोड़े हों या 200 हों, जिम्मेदार आप हैं, उन पर ज़कात नहीं है। सवारी, गाड़ियां आपके पास, वर्जिश के लिए साइकिल रखी हुई है, कभी मुश्किल हो जाए तो मोटरसाइकिल जिसको बाइक कहते हैं वो रखी है, सफ़र करना है किसी जगह कार रखी है, लंबा सफ़र करना है बहुत बड़ी कार रखी है, अपने लिए जितनी सवारियां हैं, एक बेटे के लिए रखी है, एक बीवी के लिए रखी है, कोई ज़कात नहीं है, कोई ज़कात नहीं है। आपके पास सामान है खानादारी का, अलमारियां हैं, वॉशिंग मशीन है। अब मैं तफरी नहीं करता, वरना ये के सामान की लिस्ट गिनाऊं तो मेरे 2 घंटे लग जाएं, जो जो हमने पाला हुआ है। गैर ज़रूरी चीज़ें भी ला के रखी हैं जी, ये स्टूल है जी, ये कुर्सी है, ये सोफ़ा है, ये काउच है, ये आराम कुर्सी है, ये नाइट कुर्सी है, ये फलानी है। बहरहाल जितना भी सामान आपका ज़रूरी इस्तेमाल के लिए है, घर में बर्तन हैं, क्रॉकरी है, अब कटलरी है, इन पर कोई ज़कात नहीं है, कोई ज़कात नहीं है। अब सामान आपने जो लिया, इसी तरह उसके ज़िम्मेदार आप हैं, कितना खर्च किया है, क्यों किया है, फजूल है या नहीं, वो आप, लेकिन इन पर ज़कात नहीं। एक साहब इंजीनियर हैं, कोई इलेक्ट्रिशियन है, कोई प्लम्बर है, उनके पास औजार हैं, आलात हैं, महंगे महंगे, कोई ज़कात ऊंची नहीं। आपने सुन लिया, ये हाजाते असलिया, ये हाजाते ऊंची गए। अब मुझे बताओ, लग्जरी आइटम, सामान तायुश, क्या आपकी ज़रूरत है?
आप लोग शायद नहीं समझे हैं, तो आसान लफ्जों में ये जो चीजें जिससे आप बहुत ज्यादा आराम पाते हैं ऐश करने के लिए, क्या वो आपकी जरूरत है? ऊंची, अब मैंने सिर्फ इशारा किया है, मैं समझाऊं। एयर कंडीशन लगा, एसी, ये सामान्य तायुश है, जरूरत नहीं। अगर अल्लाह ने दिया है तो अल्लाह की राह में इसका भी दे दो ताकि तुम्हें और सवाब मिले। अगर समझते हो तुम्हारी जरूरत है तो फिर उस पर ज़कात, यानी जो जरूरत नहीं वो निसाब में शामिल नहीं, जो जरूरत है वो आपने बताना। आ जाते असलिया में कौन होगा? जो जरूरत की चीजें हैं, जो जरूरत नहीं वो आ जाते असलिया में शामिल कर सकते नहीं। जकात, 40वां हिस्सा देनी है, 100 पे 2.5 रुपए। औरत है, शादीशुदा है, शौहर घर में मौजूद है, औरत के पास जेवर है, मां की तरफ से भी मिला है, ससुराल की तरफ से भी मिला है। शौहर कहता है जी मैं तो नहीं, तेरा जेवर है, तू जान, तुम्हारा है तुम जानो। वो उसको पैसे नहीं देता जकात के लिए, वो कहता है तुम अपना अपनी जकात खुद दो। तो शौहर ने बीवी को जो घर के खर्चे के लिए पैसे देता है, सब्जी ले आओ, गोश्त ले आओ, धोबी को दे दो, मासी को दे दो, उसमें से वो जकात दे सकती नहीं। देना है तो शौहर से पूछे कि क्या मैं इस पैसे से जकात दे सकती हूं, वो इजाजत देगा तो दे सकती है, वरना नहीं। हां, आपको जेब खर्च जो देते हैं जिसको पॉकेट मनी कहते हैं, पॉकेट मनी कहते हैं खर्चे के लिए, लो भाई तुम अपनी मर्जी से जहां चाहो, और वो हर शौहर को देनी चाहिए, देनी चाहिए। अब आवाज क्यों नहीं निकल रही? देनी चाहिए उसका खर्च। कभी उसका दिल चाह रहा है कुछ खाने को, कोई चीज लेने को, वो हर शौहर को अपनी हैसियत के मुताबिक देनी चाहिए। जो ज्यादा दे सकते हैं, जो कम दे सकते हैं, देनी चाहिए। उसमें से वो जकात अदा करना चाहे तो चूंकि वो उसको मिल गई, उसकी मालिक है, उसमें से दे सकती है। और अगर शौहर पॉकेट मनी नहीं दे रहा, उसके पास और कुछ नहीं है, तो अपने सोने चांदी जेवर में से जितनी जकात बनती है बेचकर जकात देगी, या उतना हिस्सा बतौर जकात वो सोना देगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रिश्तेदार खवातीन थी, आई मिलने, हाथ में चूड़ियां कंगन पहने हुए थे, बैंगल। हुजूर ने फरमाया इसकी जकात देती हो? उन्होंने कहा हां। फरमाया अगर नहीं दोगी तो ये चूड़ियां ही तुम्हें दोजख में ले जाएंगी। तो औरतें ख्याल रखें, जेवर है तो जो नकली जेवर है उसकी बात नहीं कर रहा, सोने चांदी का जो जेवर है उनके पास उसकी जकात देनी है। और जकात मौजूदा कीमत पर होगी। सोना लिया था आज से 40 साल पहले, हैं जी, उस वक्त जनाब 500,000 का मिलता था, एक जमाने में जी लिया था 150 का मिलता था, 180 का मिलता था, अब जनाब लाख का हो गया है। तो हम तो उस वक्त की कीमत ना, आज बेचने जाओगे तो जो कीमत है उसके हिसाब से देना है। समझ आ गई? अच्छा, असली सोने की जकात है, उसमें नगीने लगे हैं उन पर जकात नहीं, जेवर बना हुआ है, खोट जो है वो आपको रसीद मिल जाती है, तो असली सोना यानी उसकी जो हार बन गया, चूड़ी बन गई, जो उसकी कीमत है मौजूदा, उस पर जकात होगी। समझ आ गई? समझ आ गई? जो कीमत उसकी बनती है मार्केट में आज के हिसाब से, उस पर जकात देनी है। घर की अशिया का मालिक कौन है? हमारे यहां यह फैसला नहीं होता। घर में चीजें लाके डालते जाते हैं, बाद में कहीं झगड़ा शुरू हो जाता है, ये तुम्हारा है, ये मेरा है। कोई मर गया तो भाई वो उसने तो ये घर में लाए थे, मालिक तो नहीं है कोई। तो बीवी को लाकर अगर कोई चीज दो तो बता दो ये इस्तेमाल के लिए है, और जो उसको दे दो बता दो ये तुम्हारी है। मलकियत वाजे होनी चाहिए।
फर्नीचर रखा है, कोई मालिक है या नहीं है, जो सामान लाके दिया कोई मालिक है या नहीं। जब तक मालिक नहीं होगा तो ज़कात कौन देगा? फिर पता होना चाहिए। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, ये आपको बुनियादी बातें बताई। अब ध्यान से मसला सुन लें, किसको देनी है और किसको नहीं देनी। मैं जो बता रहा हूं ध्यान से अगर याद कर लेंगे तो फिर किसी से पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। असल की जमा उसूल, असल की जमा उसूल, और फरा फेरे ऐन, फरा की जमा फुरूर। असल जड़ को कहते हैं, फरा शाख को कहते हैं। असल कौन है हमारी? हमारे सगे माँ बाप, हमारे और उनके माँ बाप, माँ बाप और उनके माँ बाप जितने हों, तीन पुश्ते चार पुश्ते जिंदा हैं, जिसको आप परदादा कहते हैं, नगर दादा कहते हैं, फोर्थ फादर जिंदा हैं, तो वो आपकी जड़ें हैं, उसूल हैं। माँ बाप और माँ बाप के माँ बाप, इनको जकात नहीं दे सकते। माँ बाप को और माँ बाप के माँ बाप। फरा शाख औलाद है आपकी, सगी औलाद, औलाद और औलाद की औलाद, बेटे बेटियां हो गई, पोते पोतियां, नवासे नवासियां, इनको दे सकते ऊंची गई है ना, माँ बाप को ना औलाद को, जितनी है ऊपर नीचे। माँ बाप जितने चार पुश्तों तक जिंदा हों, औलाद चार पुश्तों तक है, ज़कात दे सकते ऊंची। अब सुन ले, सोतेली माँ हो, सोतेला बाप हो, स्टेप मदर, स्टेप फादर, तो इनको ज़कात। कोई बोलेगा या मैं बोलूं? दे सकते हैं, सही बोला। टटोल रहा था कि आपकी तवज्जो है या नहीं। माँ बाप और माँ बाप के माँ बाप सगे हैं, नहीं दे सकते सोतेली माँ को, सोतेले बाप को ऊंची। बीवी भी अपनी सोतेली औलाद को और शौहर भी अपनी सोतेली औलाद को दे सकते। शौहर जिस शौहर के साथ है, उससे पहले जो शौहर था उसकी औलाद वही सोतेली कहलाएगी ना। ये जो बीवी है इस वक्त, उससे पहली बीवी की औलाद, तो सोतेली औलाद को बीवी और शौहर भी अपनी सोतेली औलाद को ज़कात दे सकता है। बहू, डॉटर इन लॉ, शॉर्ट करें तो दिल कहते हैं, मदर इन लॉ मेल हो गया, डॉटर इन लॉ दिल हो गया, शॉर्ट करने की आदत बाहर आ। बहू है आपकी, यानी आपके बेटे की बीवी, उसको आप ज़कात दे सकते हैं। बेटे को नहीं दे सकते, बहू को, बेटी को नहीं दे सकते, दामाद को। आपका सन इन लॉ दामाद है, फर्जंदे निस्बती, उसको दे सकते हैं, ठीक है। बीवी शौहर को नहीं दे सकती, शौहर बीवी को नहीं दे सकता। हाशमी सैयद, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो असली खून है, हुजूर की औलाद है, उनको भी नहीं दे सकते, उनको भी। जिसको दे, रिश्तेदार है या गैर है, उसका सही उल अकीदा मुसलमान होना ज़रूरी है। अगर अकीदा सही नहीं है तो ज़कात अदा नहीं होगी। मेरा मसला नहीं है, शरीयत का मसला है। बद अकीदा को देंगे तो अदा, आवाज आए जोर से बोले, आपने याद कर लेनी है ये बात।
मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, जो जकात का मुनकिर है, इनकार करने वाला, वो काफिर है। मुनकिर काफिर है, क्योंकि अल्लाह का हुक्म कुरान में वाज़े, जो नहीं देता वो फासिक है, नाफरमान है, जो देर करता है वो गुनाहगार है। समझ आई? आपके अपने माल में ज़कात का माल मिला रहा और आपने नहीं दिया, वो आपके असली को भी ले जाएगा। ज़हन में रहे, खुश दिली से देना है, रज़ाए इलाही के लिए देना है, उसी के दिए हुए में से देना है, और देकर जताना किसी पर। तुझे पता है मैं तुझे पालता हूं, तो अगर दिया है अल्लाह के लिए दिया है तो फिर जताना नहीं। और वैसे अगर आप पाल रहे हैं तो वो आप अगर कह दें किसी को एहसास दिलाने के लिए, वो और बात, लेकिन अल्लाह के नाम पर दिया है तो जताना नहीं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ أَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ خُذْ مِنْ أَمْوَالِهِمْ صَدَقَةً تُطَهِّرُهُمْ بِهَا। ये मैंने आयतों के कुछ जुमले सुनाए, इन सब में यही है कि अल्लाह की राह में दें। मोमिन कौन हैं जो ज़कात देते हैं? नमाज कायम करो, ज़कात दो। ऐ मेरे हबीब, इनके माल से लेकर इनको पाक करो, यानी इनकी ज़कात लेकर आगे मुस्तहिकीन को दो और इनको पाक करो, इनको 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 नबी हमें पाक करते हैं, नबी मुज़क्की हैं, नबी हमें पाक। व युज़क्की हिम कुरान में मौजूद। मैं आयतें सुना रहा हूँ दो, और उसके बाद फिर गुफ्तगू। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता, आले इमरान, सूरह आले इमरान, ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة। और जो बुखल करते हैं, कंजूसी करते हैं उस चीज में जो अल्लाह ने उन्हें अपने फजल से दी, वो कंजूसी करने वाले, अल्लाह ने दिया उनको माल, उसमें कर रहे हैं कंजूसी, तो उसे अपने लिए अच्छा ना समझें। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, साथ क्या फरमाया? मिन फदली ही, अल्लाह ने अपने फजल से दिया, हमारा कोई कमाल नहीं। तो रब ने दिया अपने फजल से, उसमें कंजूसी ना करो। जो कंजूसी करते हैं, ये कंजूसी करना उनके लिए बहुत बुरा, जो माल जिसमें कंजूसी कर रहे हैं वो माल जमा किया हुआ है, वो भी उनके लिए अच्छा नहीं। अनकरीब वो जिसमें बुखल किया था, कयामत के दिन उनके गले का फंदा बनाया जाएगा। एक आयत। अब दूसरी आयत सुने, वल्लज़ीना यकनिज़ूना ज़हबा वल्फिद्दता वला युन्फिकूना फी सबीलिल्लाह फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون। और वो के जोड़ कर रखते हैं, जमा करके रखते हैं सोना और चांदी, और उसे अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते,
महबूब इन्हें खुशखबरी सुना दो दर्दनाक अजाब की, कि जिस दिन ये सोना चांदी ये जो माल जमा किया हुआ ये तपाया जाएगा जहन्नम की आग में, फिर उससे दागेंगे इनकी पेशानियां, इनकी करवटें, इनकी पीठें, और कहा जाएगा ये है वो जो तुमने अपने लिए जोड़ कर रखा था, जिसमें से ज़कात नहीं देते थे, अब चखो मजा जोड़ के रखने का। पता क्या चला, जो लोग अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते उनके माल से उनको कोई फायदा नहीं। आओ हदीसें सुने। मुस्लिम और बुखारी शरीफ में कमली वाले आका रहमतुल्लिल आलमीन आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद, रावी हैं हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला कि अल्लाह ताला जिसको माल दे और वो उसकी ज़कात अदा ना करे तो क़यामत के दिन वो माल जिसकी ज़कात नहीं दी गंजे सांप की शक्ल में कर दिया जाएगा, जिसके सर पर दो चित्तियां होंगी और वो सांप उसके गले में डाल दिया जाएगा, वो सांप उसकी बाछें पकड़ेगा और कहेगा मैं हूं वो तेरा माल जिसकी तू ज़कात नहीं देता था। सोच रहे हैं, सुन रहे हैं। अगली सुने बात, तिबरानी में, इब्ने हिब्बान में, इब्ने खुज़ैमा में रिवायत मौजूद, हजरत सौबान रदी अल्लाह ताला अन्हो रावी, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुनिया में जिस माल की ज़कात नहीं अदा की गई क़यामत के दिन वो माल अजदहा बड़ा सांप बनकर मुंह खोले उसकी तरफ दौड़ेगा, जिसने ज़कात नहीं दी तो वो शख्स भागेगा, डर कर सांप से भागेगा, अजदहा उसके पीछे जाएगा, बंदे को कहा जाएगा ले अपना खजाना जो छुपा कर रखा था, तो फरमाया जब अजदहा पीछे दौड़ेगा तो बंदा पूछेगा तू कौन है, वो कहेगा मैं तेरा बेज़कात माल हूँ जिसकी तूने ज़कात नहीं दी, वो माल हूँ जो तू छोड़ के मर गया था, तो बंदा देखेगा कि अब मेरे लिए कोई और रास्ता नहीं है, ये अजदहा मेरा पीछा किए जा रहा है, तो वो खुद ही अपना हाथ उसके मुंह में डाल देगा, वो अजदहा उसका हाथ चबाएगा और फिर सारा बदन चबा जाएगा। सुना आपने, सुना, कुछ समझ आई बात। बाजार में बेहकी में हदीस मौजूद, उम्मुल मोमिनीन हजरत सैयदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं ज़कात का माल जिस माल में मिलेगा उसे तबाह कर देगा, यानी ज़कात दी नहीं माल में मिली रही तो असली भी चला जाएगा। तिबरानी में हदीस मौजूद, सैयदना फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं खुश्की और तरी में जो माल ज़ाया होता है वो ज़कात ना देने से ही तलफ होता है, कहीं ना कहीं गड़बड़ की है इसीलिए जाता है। बास का मामला और है, उनका इम्तिहान होता है, सब जो लोग ना समझ लेना। तिबरानी में हदीस मौजूद, इब्ने मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु रावी, वो कहते हैं हमें हुक्म दिया गया है कि नमाज पढ़ें और ज़कात दें, जो ज़कात नहीं देता उसकी नमाज भी कबूल नहीं होती। इस बहानी में हदीस मौजूद, जो नमाज अदा करे और ज़कात न दे उसका कोई अमल उसके काम नहीं आएगा। मेरे आका करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्तफ़ा जाने रहमत फरमाते हैं माल की महब्बत और ओदा हुब्बे शरफ मैं पहचाना जाऊँ, मेरी इज्जत हो, नाम हो, लोग मुझे जनाब पहचाने, ये माल की मोहब्बत मेरे पास जनाब कोठियाँ हो जाए, माल हो जाए। फरमाया हुब्बे माल और हुब्बे शरफ आदमी के दीन को ऐसा तबाह करती है दो भूखे भेड़िए बकरियों के रेवड़ में छोड़ दिए जाएं वो इतनी तबाही नहीं मचाते जितनी ये माल की मोहब्बत और ओदे की हवस इंसान को बर्बाद करती है। मुस्नद अहमद में हदीस पाक मौजूद,
ध्यान से सुन लें, मैं फिर कह रहा हूँ तवज्जो से सुन लें। मुसनद अहमद में रिवायत मौजूद, हराम माल से खैरात कबूल नहीं होती। कौन से माल से? जोर से। रिश्वत है, भत्ता है, नाजायज मुनाफा खोरी है, जाली चीजें बना के बेची हैं, हराम माल किसी तरह नहीं। जी मैं उसमें से जनाब लोगों को उम्रे कराऊंगा, हज कराऊंगा, मैं देगे खिलाऊंगा, लो हराम माल से खैरात कबूल। जिसके पास हराम माल है वो बगैर सवाब की नीयत के गरीबों को दे दे ताकि उस पर वबाल ना रहे, अपने आप से दूर कर दे। सुने, हराम से सदका करेगा तो कबूल नहीं होगा, खर्च करेगा तो बरकत नहीं होगी, छोड़ के मरेगा तो सामाने जहन्नम है। सुना सुना, क्या हाल है हमारा? ऊपर की कमाई, भत्ता, गवर्नमेंट भी किक बैक, सारे के सारे लगे हुए, पैसा आ जाए, बस पैसा आ जाए। इस पैसे की मोहब्बत ने बुला दिया कि हराम क्या है। और अब मैं आपको इसका जरा अपने अल्फाज में बहुत सख्त लफ्ज सुनाने लगा हूं आपको। हराम माल से खैरात करना ऐसा जैसे नापाक कपड़े को पेशाब से धोना। कपड़ा पहले ही नापाक है, उसको पेशाब से धोएंगे और क्या हो जाएगा? जी बस ये है। और जो हराम खाता है उसकी दुआ कबूल नहीं है। कीमियाए सआदत में इमाम गजाली ने नकल किया, मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों पर ऐसा जमाना आएगा आदमी का दीन महफूज नहीं होगा, नहीं रहेगा, जगह जगह भागेगा, खुद को यूं छुपाता फेरेगा जैसे लूमड़ी खुद को छुपाती है। सहाबा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा जमाना कब आएगा? फरमाया, जब रोजी बगैर गुनाह के नहीं मिलेगी, यानी उसके हासिल करने के तरीके हराम हो जाएंगे। फरमाया, उस वक्त लोगों से अलैहदा रहना हलाल होगा। सहाबा ने अर्ज की, ये कैसे होगा? आपने हमें निकाह का हुक्म दिया है, घर बसाने का हुक्म दिया है, बीवी बच्चे हैं, तो हम लोगों से अलहदा जंगल में अकेले कैसे? तो फरमाया, उस वक्त आदमी की हलाकत या तो उसके माँ बाप के हाथ से होगी, अगर माँ बाप जिंदा नहीं है तो फिर बीवी बच्चों के हाथ से होगी, वो भी नहीं होंगे तो रिश्तेदारों के हाथ से वो हलाक होगा। वो उसे कहेंगे, तेरे पास है क्या? देख दूसरे इतना कमा रहे हैं, तेरे पास कुछ नहीं है। उससे फरमाइशें करेंगे, ऐसी चीजें मांगेंगे जो वो अपनी तनख्वाह या कमाई में से ला नहीं सकता, नतीजे में वो रिश्वत लेगा, भत्ता लेगा, खुद भी बर्बाद होगा और फैमिली को भी। सही है या नहीं? हो रहा है ऐसा या नहीं? ऊंची, मुझे फोन चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, आप फरमाइशें पूरी करने के लिए हराम कर रहे हैं। बेहकी में रिवायत मौजूद, मैंने ये हदीस जब पहली बार पढ़ी थी तो मुझे कितनी देर तक होश नहीं आई थी, और अब भी जब पढ़ता हूं अंदर से कांप जाता हूं। हदीस क्या है? कयामत के दिन बंदा कदम नहीं हटा सकेगा जब तक उससे चार बातें नहीं पूछ ली जाएंगी, हर बंदे से पूछी जाएंगी। उम्र किस काम में गुजारी, जिंदगी किस काम में गुजारी, जवानी कैसे गुजारी, माल किस तरह कमाया और किस तरह खर्च किया, अपने इल्म पर कितना अमल किया। क्या हाल है हमारा? सारे मगन हैं, बस जी बेड़ा पार, कभी नहीं सोचा हमने हम कर क्या रहे हैं। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, बुखारी शरीफ में हदीस फरमाया, ऐसा जमाना आएगा
आदमी परवाह नहीं करेगा कि कहां से चीज आ रही है, कहां से हासिल कर रहा है, यानी हलाल हराम की परवाह नहीं करेगा। फरमाया अल्लाह की कसम, अल्लाह उस शख्स के सदके को कबूल नहीं फरमाता जिसके रिश्तेदार उसके सलूक करने के मोहताज हों और ये गैरों को देता फिरे। कयामत में अल्लाह उसकी तरफ नज़र नहीं फरमाएगा। आपके रिश्तेदारों को ज़रूरत है, आप उनको मदद नहीं कर रहे, गैरों को कर रहे हैं ताकि आपका नाम हो, वो आपको सल्यूट करें। तो जिनको देना था, एक तो सिला रहमी होती और दूसरा जो ज़्यादा हकदार थे, मगर उनको नहीं दे रहे, तो अल्लाह ऐसे लोगों की तरफ नज़र नहीं फरमाए। ज़कात न देने वाला कैसा है बताऊं? पूछ रहा हूं। अच्छा, सबको नहीं शौक रहने दो वरना सारे पूछते। बताऊं ये क्यों बतवा आपको मैंने कहा? ताकि आपको डर लगे। ज़कात न देने वाला यहूदो नसारा की तरह है। सुन लिया? डरना चाहिए या नहीं? ऊंची। सिर्फ मालदार बनने के लिए ना कमाओ, कमाओ कि खुद भी अच्छा बसर करोगे, बीवी बच्चों को खिलाओगे, रिश्तेदारों पर मेहरबानी करोगे, हुजूर की उम्मत के लिए आसानी करोगे, तिजारत में बरकत, तिजारत करो। फरमाया रोजी के 10 हिस्से हैं, 9 हिस्से तिजारत में हैं, 9 हिस्से। तिर्मिज़ी शरीफ में हदीस फरमाया जो तुम खाते हो उसमें सबसे ज्यादा पाकीज़ा क्या है? वो जो तुम्हारी अपनी मेहनत से हासिल हो और तुम्हारी औलाद भी मिन जुमला कसब के है, यानी तुम्हारी मेहनत के है, यानी उनसे तुम्हें कमाई में मदद मिलती है। तो मेहनत करो, हलाल कमाओ, अल्लाह से बरकत चाहो, हराम की तरफ ना जाओ। नाजायज कमाई की ममानियत है और हम मालिक नहीं, अमीन है। मालिक के हुक्म के मुताबिक जो अल्लाह ने दिया है, जैसे वो हुक्म दे उसके मुताबिक खर्च करना चाहिए। अब सदका देने वाले की कोशिश क्या होगी कि असली माल बाकी रहे, जो जाए मुनाफे में से जाए, इसलिए वो ज़्यादा मेहनत करेगा। मुल्क का भी भला होगा, मुआशरे का भी भला होगा, माल भी पाक होगा, मोमिन को सवाब भी मिलेगा। अलकासिबु हबीबुल्लाह, मेहनत करने वाला अल्लाह का प्यारा है, अल्लाह का, अल्लाह का। शान पूछनी हो मेरे नबी से पूछे कोई, हुजूर दुआ फरमाते, अल्लाहुम्मा अहयिनी मिस्कीनन व अमितनी मिस्कीनन वहशुरनी यौमल क़ियामति फी ज़ुमरतिल मसाकीन। ए अल्लाह, मुझे मिस्कीनी की हालत में जिंदा रखना, इलाही मौत देना तो मिस्कीनी की हालत में, कयामत में मुझे मिस्कीनों के साथ रखना। कौन दुआ कर रहे जो कायनात के मालिक है? उन्होंने दुनिया पसंद दुआ करते हैं, या अल्लाह एक दिन खाने को दे, एक दिन भूखा रख, जिस दिन खाऊं तेरी याद करूं, तेरा शुक्र करूं, जिस दिन ना खाऊं उस दिन रोता रहूं तेरी याद में। मेरे नबी ये दुआ कर रहे, उन्होंने दुनिया के कायनात के मालिक होकर दुनिया को इख्तियार, कौन है अल्लाह ने दे दिया, महबूब सब कुछ तुम्हारा, हम भी तुम्हारे, हमारा सब कुछ तुम। खुद फरमाते लौशे तो लसारत माइया जिबालु जहब, मैं अगर चाहूं तो ये पहाड़ सोना बन जाएं, जब मैं चलूं तो मेरे साथ चलें। मेरे नबी ने ये पसंद। आज हमें इतनी मेरे चीज़ें मिली हुई हैं, हम शुक्र करते, मेरे आका की क्या शान। इज्ज़त तो देखो
अल्लाह अकबर तकिए के बदले ईंट या पत्थर और सरवरे आलम का सरे अतहर सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्जे में जिसके सारी खुदाई उसका बिछोना एक चटाई नजरों में कितनी हेच है दुनिया सल्लल्लाहु वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना जो खाना जो की रोटी अनछना आटा रोटी मोटी हम पराठे खाते हैं शीर माल खाते हैं ताफ्तान खाते हैं शुक्र नहीं करते खाने इतने रखे हैं सामने कभी नहीं भूख किसी की याद की वो मेरे आका है बगैर छना हुआ आटा मैंने पढ़ा अल्लाह जाने सही है या नहीं 63 बरस की जाहिरी जिंदगी में सिर्फ 14 शेर जौ 14 शेर जौ मेरे नबी ने खाए हम एक महीने में ढाई ढाई मन खा जाते शुक्र नहीं करते सोचे खाना जो खाना जो की रोटी अनछना आटा रोटी मोटी वो भी शिकम भर रोज ना खाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा फरमाती हैं दो दो महीने हमारे घर में चूल्हा गर्म नहीं होता था क्यों इसलिए कि पकाने को कुछ नहीं होता था कैसे गुजारा होता था और कभी थोड़ी खजूरें खाना पानी पीकर फिर रह जाना दो दो महीने यूं ही गुजारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तख्त भी उनका राज भी उनका दोनों जहां तख्त भी उनका ताज भी उनका दोनों जहां में राज भी उनका जिन्नो मलक हैं उनके सिपाही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु मखदूमाए कायनात शहजादी ये कौन है नजरत फातिमा जहरा रदी अल्लाह ताला अन्हा रोटी पकाई रोटी लेकर अपने अब्बा जान के पास आ गई अब्बा जान 3 दिन के बाद घर में आटा आया है
तीन दिन से कुछ खाने को नहीं था, आटा आया, मैंने रोटी पकाई, मेरा जी नहीं चाहा कि आपके बगैर खाऊं। फरमाया, बेटी तेरे बाप ने भी तीन दिन से कुछ नहीं खाया। हम शुक्र नहीं करते कितनी नेमतें हमें मिली, कितना रिस्क जाया करते हैं। अल्लाह ताला हम सब पर मेहरबानी फरमाए, हमारी खताएं माफ फरमाए, हमारी तोंदे निकली हुई हैं, पेट निकले हुए हैं। अल्लाह वालों के पेट कमर से लगे होते थे इतने फाके करते थे। मैं ये नहीं कह रहा कि आप ना खाओ, ये नहीं कह रहा कि मजे की चीजें ना खाओ, जो दिल चाहे हलाल खाओ, मगर शुक्र करो। क्या करो? रिज़्क जाया, अपने बच्चों को भी रिज़्क का अदब सिखाओ। बच्चे सीखे जो फेंक देते हैं चीजें, छोड़ देते हैं, ये नाशुक्री है। और रिज़्क रूठ जाए तो फिर वापस आता। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, ख्याल करो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा जा रहे हैं जंगे तबूक, लंबा सफर है महीनों का। एक खजूर एक शख्स को देते हैं, वो चूसता है, फिर दूसरा वही चूसता है। एक खजूर पांच पांच आदमी एक दिन में सिर्फ चूसते हैं और अल्लाह की राह में जिहाद करते, हम क्या कर रहे हैं? नारे लगाते हैं हम गुलामी ये रसूल में मौत भी कबूल। वो चंद हैं जो जाने कुर्बान करते, हम सिर्फ दावे करते हैं। दाढ़ी हमसे नहीं रखी जाती, नमाज हमसे नहीं पढ़ी जाती, सच हमसे नहीं बोला जाता, नाप तोल में मिलावट में हम सारे जनाब ऐब रखते हैं और दावा करते हैं गुलामी ये रसूल का। हमें शर्म आनी चाहिए, ड्यूटी हम पूरी ना करें, काम हम पूरा ना करें और फिर कहें कि जी हाँ, नहीं जी हम तो जन्नत के ठेकेदार हैं। सोचना होगा, मुझे और आपको गौर करना है। अल्लाह ताला हमें सच्चा मुसलमान बनाए। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, ये बताओ, टैक्स देते हो या नहीं? बोलिए, कौन नहीं देता? सारे देते हो। जो टैक्स देते हैं वो तो देते ही है ना। अब आपने एक चीज खरीदी इतनी सी, उस पर भी टैक्स है या नहीं है? हर आग हर एक के हाथ में फोन है, 100 रुपए के कार्ड पे कितने पैसे बचते हैं? बाकी जहां जाते हैं वो आपको पता होना चाहिए। आप दे रहे हो, वो खा रहे हैं, जिस दिन आप देना बंद करोगे वो तो वो रुकेंगे ना। टैक्स दे देते हो, भत्ता दे देते हो, रिश्वत दे देते हो, सूद दे देते हो, जुर्माना दे देते हो, जुए में हार जाते हो, जकात देते हुए क्या तकलीफ होती है? अल्लाह की राह में खर्च करते हुए क्यों दिल थोड़ा हो जाता है? वो सारी चीजें जो गलत कर रहे हो उनमें गुनाह भी है, नुकसान भी है, मगर गवारा है। जकात क्यों गवारा नहीं है जबकि इस पे तो सवाब है? उन सब पे गुनाह है, इस पे सवाब है। नेकी भी है, खुशी भी है, और बहुत थोड़ी सी है। हालांकि शरीयत वाले कहते हैं जी 2.5%, तरीकत वाले कहते हैं 2.5% रख लो, 97.5% अल्लाह की राह में दे दो, अब वो कम होंगे। आजकल जाली पीर बहुत हैं, असली पीर नहीं है। असली पीर जमा नहीं करते, वो लोगों पे ही खर्च करते हैं, और जिन्होंने ये अपना किया हुआ है ना, इनको ये कारोबार है। फकीह फुकहा कहते हैं 2.5 रुपए अल्लाह की राह में दे दो, 97.5% रख लो। सूफी कहते हैं 97.5% अल्लाह की राह में दे दो, 2.5 रख लो। आशिक कहते हैं कुछ भी ना रखो, जान भी नजराना कर दो। अल्लाह, म
माल भी दे दो, जान भी दे दो, औलाद भी दे दो, खुद भी अपना आप पेश कर दो। ये काम सिर्फ एक बंदे ने किया, उस हस्ती का नाम सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह। कुर्बान जाए है? परवाने को चिराग है, बुलबुल को फूल, बस सिद्दीक के लिए है। खुदा का रसूल बस चार पुश्ते सहाबी हैं, उनका दिल धड़क रहा है तो नबी के लिए, माल खर्च कर रहे हैं तो नबी पर, औलाद पेश कर रहे हैं नबी पे, खुद सांप डस रहा है जान कुर्बान कर रहे हैं तो नबी पर। ऐसे है दावे, हम तो सिर्फ दावे ही है ना, गुलामी है रसूल, अल्लाह हमें गुलाम रसूल बना दे। ये अहले कमाल होते हैं, सूफिया जो होते हैं ना। हज़रत शरफुद्दीन यहया मुनीरी ने बड़ी प्यारी बात लिखी, वो कहते हैं ये जो सूफिया का गिरोह, असली सूफी, नकली की बात नहीं हो रही, इसने अपनी जानो माल को हार दिया है और अल्लाह के सिवा किसी से दिल नहीं लगाया। इस गिरोह के लोगों का कहना क्या, मकूला क्या है, दरवेश वो है, ध्यान से सुनना, दरवेश वो है जिसका माल वक्फ, जिसका माल जो चाहे इस्तेमाल करे, जिसका माल, जिसका खून मुआफ, जिसका खून, उसको अपने माल और अपनी जान पर कोई दावा ना हो। अगर लोग उसका माल उठाकर ले जाएं तो खुश हो, शुक्रिया अदा करे, क्या करे, अल्हम्दुलिल्लाह कहे। उसके और रब के दरमियान माल की वजह से जो पर्दा पड़ा हुआ था वो उठ गया। यहां तक के उनका कहना है दुनिया की दौलत को जमा करके जकात देना कोई अच्छी बात नहीं कि पहले मैं दौलत जमा करूं ताकि मुझ पर जकात फर्ज हो। वो कहते हैं बखालत यानी बखील होना, कंजूस होना तारीफ के काबिल नहीं। साल भर में 200 दिरहम जमा हो, फिर वो साल भर जमा रहे, तब जाकर 5 दिरहम उनमें से सदका किए जाएं। वो कहते हैं ये तो कंजूसी की बात है, मेरे पास आए मैं जमा क्यों करूं, इधर आए उधर अल्लाह की राह में कुर्बान कर दो। वो रात सोने से पहले सब खर्च कर देते थे, लाख लाख रुपए। हजरत आयशा के पास 5 लाख दिरहम उस जमाने में आए, सुबह आए, रात को बांदी से पूछा कुछ बचा, उसने कहा एक दिरहम भी नहीं रखा आपने, खाना कहाँ से लाऊं, सारे तो आपने बांट दिए। इस तरह बांटते थे। नहीं नहीं, वाकयात सुने, किसी के पास अगर कोई सिक्का रह जाता था नींद नहीं आती थी, पहले बांटो फिर नींद आए, ये था अल्लाह वालों का हाल। और अब ये है कि जी पहले ज़रा जमा कर लो फिर नींद आएगी, जब तक ख़ास मकदार में जमा नहीं होंगे बात नहीं बनेगी। अल्लाह ताला हमें पैसे की मोहब्बत से बचाए, मालदार बनाए मगर पैसे की मोहब्बत से बचाए। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, चीज़ का सही जगह इस्तेमाल बरकत है, इस्तेमाल में ना आए या फजूल खर्च हो या ज़ाया हो तो बेबरकती है। आज पैसे आएँ और दवाओं पे चले जाएँ, आज पैसे आएँ और मुरम्मत पे चले जाएँ, तो ऐसा क्यों है, कहीं कमाई गड़बड़ की है, नफ़ा ज़्यादा ले लिया है जो नहीं लेना चाहिए था, या हरामखोरी की है, जालसाजी की है। लोग कहते हैं मौलाना साहब डिप्रेशन बहुत है, बड़ी मायूसी की कैफियत, बेदिली की कैफियत, तो शरीयत बताती है डिप्रेशन क्यों होता है, या तो गलत बोलने से होता है या गलत खाने से होता है। कोई लुकमा आपके हलक से नीचे उतरा और वो जायज़ नहीं हुआ, हलाल नहीं हुआ या पाक कमाई का नहीं हुआ, तो उसने आपके अंदर जाके खुशी नहीं लानी। अरे चटनी खा लोगे हलाल की होगी तो खुश होगे, लेकिन आप जनाब सोने की प्लेट में खाओ और वो हलाल नहीं पाक नहीं तो कोई खुशी ऊंची
वो जो घुटने पे तोड़ के ना प्याज को रोटी खाता है वो खून बनाता है, आप चरगा खा के अपना खून जलाते हो। समझ आ रही है बात? फर्क होता है कमाई में। आपने अपनी कमाई को पाक रखना है वरना कोई फायदा नहीं। ज़कात अदा ना की तो कोई नफल भी कबूल नहीं। हुजूर गौस पाक रदी अल्लाह ताला ने एक बड़ा प्यारा जुमला लिखा है, सुना रहा हूं। ज़कात अदा नहीं की और नफल कर रहे हैं, जो देना है लाजमी है वो क्या है? ज़कात। जो देना लाजमी नहीं है वो नफल सदका है। किसी को ऐसे ही चार आने आठ आने रुपया 500 1000 दे दिए, ये देना लाजमी नहीं है। ज़कात देना लाजमी। गौस पाक फरमाते हैं ये ऐसा, उसकी मिसाल समझाते हैं, बादशाह खिदमत के लिए बुलाए, किसी बंदे को बादशाह खिदमत के लिए बुलाए और जिसको बुलाया है वो वहां ना जाए, बादशाह के गुलाम के पास बैठा रहे। बुलाया किसने? बादशाह के पास नहीं जा रहा, बादशाह के गुलाम के पास जाकर बैठा हुआ है। और बादशाह ने बुलाया, ये मिसाल शायद आपको समझ आ गई हो, यानी जो इज्जत मिलनी है वो नहीं ले रहा और जो नहीं इज्जत है वो काम कर रहा है, यानी जो जरूरी है वो नहीं कर रहा। लोग दुनिया से गाफिल, जो लोग दुनिया से गाफिल हैं वो, मैं अब क्या कहूँ, हमारे यहाँ रवाज है अजी सिलाई की मशीनें देंगे, राशन देंगे, फोटो खिंचवाएंगे, औरतों को लाइन में खड़ा करेंगे, आओ जी फोटो खिंचवा रहे हैं। तो मकसद अल्लाह के लिए देना है या फोटो खिंचवाना है? हाँ, फोटो खींचने का मकसद दूसरों को शौक दिलाना है तो एक आधा कर लिया, लेकिन हर आदमी को जनाब लाइन में लगाया हुआ है, इज्जत से नहीं दे रहे तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, रिफाही कामों में लगे हुए, सड़क बना दें, ये बना दें, वो बना दें, सारी अच्छी बातें हैं, लेकिन जो फर्ज है अगर वो अदा नहीं किया तो कुछ भी। अच्छा जी, अब एक जुमला बोल रहा हूं, जरा समझें आप। जो वो बंदा क्या समझदार कहलाएगा? वो बंदा नादान है जो कर्ज अदा करने से पहले तोहफा पेश करे। समझ आ गई है या नहीं? पूछ रहा हूं, आप पर कर्ज है, आप कर्ज नहीं दे रहे बल्कि तो समझदार है। जो चीज असल देनी है वो देना, तोहफा देना जरूरी नहीं है। असल दी नहीं, तोहफा दे रहे हैं, तो ये किसका कौल था? ये हजरत शेख शहाबुद्दीन सोहरावर्दी का कौल था जो मैंने आपको सुनाया। बड़ी प्यारी प्यारी बातें कर गए। फसल बोने वाला ख्वाहिशमंद है कि पैदावार घर लाए, नफा मिले, वो पहले बीज बोता है, खाद डालता है, पानी, फिर इनाम पाता है। तो ये है ना कि पहले तो उसने डाल दिया जनाब मट्टी में, लोग कहेंगे गया, लेकिन उसको पता है ये मिलेगा, ये मिलेगा। दौलत की मिसाल सब्जाजार, जैसे सब्जा है काटा जाता है, ज्यादा चारा खाने वाला जानवर हलाक हो जाता है। थोड़ा सा खाए, पेट भरे, फिर जुगाली करे, धूप में जुगाली करे, फुजला बाहर निकाले, फिर जनाब भूख लगी, फिर खाया। खुद को एक ही कैफियत में रखते हैं, वो अपना हाल देखे जनाब। नहीं, मुझे बताओ दुनिया में, पूरी दुनिया में कोई एक मालदार बताओ जो परहेजी खाना ना खाता हो, पूछ रहा हूं आपसे। बहुत तगड़ा हो जनाब, मल्टी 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 बिलियनर, करोड़ों अरबों खरबों पति, क्या खा रहा है? परहेजी खाना। और उसके मुलाजिम पेट भर भर के जनाब चिकनी चुपड़ी गिजाएं खा रहे हैं, और तुझे मिला क्या? दौलत की मोहब्बत करने वाले, हलाल खा ताकि तुझे कोई बीमारी की वजह से खर्च ना करना पड़ जाए। सारी तेरी मालूम हुआ कि बीमारी में निकल गए। जमा करने वाला माल दुनिया में ईमान के बाद सबसे बेहतरीन माल जो जमा करने वाली वो क्या है? ईमान के बाद सबसे अच्छी चीज जमा करने वाली बीवी, नेक बीवी जो आपके ईमान में मदद करे, और शुक्र करने वाली जबान और जिक्र करने वाला दिल।
समझ आई। ये इस्लाम का जमाती निज़ाम रूहानी और मादी दोनों बुनियादें। फरमाया पाकी हासिल करो। अब बंदे का हाल ये है, सोने की एक वादी हो तो बंदा क्या चाहेगा, दो हो जाए, दो हो जाएंगी तो क्या चाहेगा। बुखारी शरीफ में हदीस है, फरमाया बंदे के मुंह को मट्टी के सिवा कोई चीज नहीं भर सकती। लोग बाज मरतबा बड़ी सखावत करते हैं ना, कुछ होता नहीं है फायदा। वो एक साहब थे, उनका एक ही बेटा था, ये सच्चा वाकया लेकिन सुना रहा हूं आपको। एक ही बेटा था तो उनके बेटे की शादी की तो उन्होंने पूरे गांव में सबको सोने का एक एक सिक्का दिया। मेरा एक ही बेटा है, दौलत मेरे पास दी है तो मैं सबको तोहफा दूंगा। उसने पूरे गांव के हर एक घर में सोने का सिक्का भिजवाया। लोग फिर भी खुश नहीं हुए, कहने लगे इतना अमीर था दो दो दे देता। लोगों ने खुश होना, खुश होना, अल्लाह को खुश करो। वो खुश हो गया तो बेड़ा, सब सब खुश हो जाएं, वो नाराज तो कुछ भी हासिल। हजरत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम, लकब क्या है, खलीलुल्लाह। खलील कहते हैं गहरे दोस्त को, बहुत अच्छे दोस्त को, अल्लाह के दोस्त। फरिश्तों ने कहा मौला तूने इन्हें बहुत दिया हुआ है, दो पहाड़ों के दरमियान इतनी सारी बकरियां, लाखों बकरियां, ये मौला तूने इनको दिया हुआ है, इसलिए वो तेरा हर वक्त शुक्र करते हैं, तुझे याद करते हैं। फरमाया मेरा खलील मुझे इसके बगैर भी याद करेगा, हर हाल में याद करेगा, इसलिए नहीं कि वो मिला हुआ है तो याद करता है, ये हर हाल में मुझे मुझे यादे ऊ कुन, उसको याद करो, उसको याद करो, उसको याद करो। पंजाबी च अल्लाह अल्लाह करदा रहो, रह जाए अल्लाह तू ना रहो। अल्लाह अल्लाह करते रहो, अल्लाह रह जाए तुम ना रहो। लेकिन हमें तो मुसीबत में अल्लाह याद आता है, वैसे याद आता नहीं। हजरत इब्राहीम ने अल्लाह ताला की मोहब्बत का हक अदा किया। फरिश्तों ने कहा मौला हम इम्तिहान कर ले, फरमा जाओ। हजरत इब्राहीम दो पहाड़ों के दरमियान बकरियां ही बकरियां, बकरियां ही बकरियां, आप एक पहाड़ी के किनारे पे बैठे अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, अचानक आवाज आई, किसी ने बहुत प्यारी जबान में कहा सुब्बुहुन कुद्दूसुन रब्बुना व रब्बुल मलाइकति वर्रूह। अल्लाह की पाकी बयान की, हजरत इब्राहिम इधर उधर देख रहे किसकी आवाज है, इतनी प्यारी आवाज, इतने प्यारे अल्फाज। सामने देखा दूसरी पहाड़ी पर तो एक शख्स नजर आया, तेरी आवाज बहुत अच्छी है, तेरे अल्फाज बहुत अच्छे हैं, मुझे बहुत अच्छे लगे, एक बार फिर सुना दे। उसने फिर पढ़ा सुब्बुहुन कुद्दूसुन रब्बुना व रब्बुल मलाइकति व। हजरत इब्राहिम की आंखों से आंसू जारी, फरमाया तू मुसाफिर है, ये बकरियां सारी मेरी हैं, मेरा जी नहीं भरा, मेरा जी चाहता है फिर सुनूं, फिर मेरे महबूब का नाम है, मेरे रब का नाम है, उसकी तस्बीह फिर सुनूं। सुन एक बार और सुना दे, तुझे 10 बकरियां दूंगा, फिर जी 20 दूंगा, और सुना दे 30 दूंगा, और सुना दे 40। इस तरह बकरियां देते रहे, बकरियां खत्म हो गई, बकरियां जी नहीं भरा, जी जी कान जिधर लगाइए तेरी ही दास्तां, जी नहीं भरा, सुनने को जी चाह रहा है और। अब बकरियां हो गई खत्म, वो जो था सामने उसने कहा कि जी बकरियां तो खत्म हो गई, अब क्या करेंगे। फरमाया तुम जानते हो बकरियों को चराना, ये बड़ा मुश्किल काम है, दाएं ले जाएं बाएं जाती हैं, बाएं ले जाएं दाएं जाती हैं, ये इनको चराना संभालना बड़ा मुश्किल,
तो तुमने कभी बकरियां चराई नहीं होंगी, ये बकरियां हो गई तुम्हारी, मुझे साथ ले लो, मैं तुम्हारी बकरियां चरा दिया करूंगा, तुम मुझे मेरे रब का कलाम सुना दिया करो, उसकी तस्बीह सुना दिया करो, है तुम सुनाते रहना मैं तुम्हारी बकरियों की खिदमत। बोलो मोहब्बत है या नहीं? ऊंची जिना दे दिल विच इश्क समाना, रोना कम उना, मिलदे रोंदे विछड़े रोंदे, रोंदे टुर दे रा। सैफुल मुल्क का शेर आपको सुनाया, और जिनके दिल में मोहब्बत समा जाती है फिर वो रोते रहते हैं, उनको अल्लाह की याद फिर सोने नहीं देती, वो रोते हैं, चलते भी फिरते भी लेटे भी, उनको अल्लाह की याद रुलाती है। वही तो है, उन्हीं के आंसू हैं तो हम बचे हुए हैं, ये उन्हीं की मेहरबानी है जो हम बचे हुए हैं, ये अल्लाह वाले ना हो तो हमारा कोई हाल। ऊंची अल्लाह से मोहब्बत करो, अल्लाह की राह में देने से दिल में माल की मोहब्बत नहीं रहती, नफ्स जंग आलूद नहीं होता, कौमी हमदर्दी का जज्बा उभरता है, इनफिरादी की बजाय इज्तिमाई मफाद यानी सबका फायदा उजागर होता है, तवंगरी दिल की ये बेनियाजी का नाम है, तवंगरी माल की कसरत का नाम नहीं समझे, अमीर होना माल ज्यादा होने का नाम नहीं है, अमीर होना इस बात का नाम है कि आपके सीने में इश्क नबी भरा हुआ हो, अल्लाह की मोहब्बत हो, नेकी हो दिल में आपके, दौलत की बात। ऊंची अब जो देते हैं अल्लाह की राह में जरा सुने, अल्लाह फरमाता है मसलुल्लज़ीना युन्फिकूना अम्वालहुम फी सबीलिल्लाही कमसलि हब्बा, जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं उनकी मिसाल, जो अल्लाह की राह में माल देते हैं उनकी मिसाल है जैसे एक दाना बीज, हब्बा दाना, अम्बतत जब वो दाना उगाता है, जब वो कुछ कहना है मैंने, जब वो उगाता कौन है? अल्लाह फरमा रहा है अम्बतत वो दाना उगाता है, निस्बत की हालांकि उगाने वाला कौन है? अल्लाह। निस्बत दाने की तरफ की है तो क्या फतवा लगाओगे? कोई शेर कह सकता है? आराम कह सकता है? अल्लाह फरमा रहा है अम्बतत वो दाना उगाता है, इसको निस्बते मजाजी कहते हैं, जिसके जरिए वो काम हो उस पे लफ्ज बोला जाता है। कायनात का मालिक अल्लाह ही है, मगर उसने अपने हबीब को भी मालिक बना दिया है। महबूब जिसको चाहो नवाजो, जिससे चाहो रोक लो, कोई हिसाब किताब नहीं, पता चला हमारा नबी खुद फरमाते इन्नमा अना कासिमुन वल्लाहु योती, अल्लाह अता करने वाला मैं बांटने वाला। तो नबी देता है, नबी जो जो मानता है सिर्फ वो कहे, दूसरा नहीं, नबी। और हम झोली फैला के कहते हैं कौन देता है देने को, मुंह हो ऐसा जो मांग रहे हैं नबी दे रहे हैं, जिसके लिए जो कह रहे हैं वैसा हो रहा है, जिसको चाहे जन्नत दें, जिसको चाहे जो चाहे अता कर दें। सहाबा मांग रहे हैं हुजूर दे रहे हैं, और दे के फरमा रहे हैं और मांगो। कौन देता है देने को मुंह, कौन देता है देने को मुंह, चाहिए देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला है
सच्चा हमारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्बतत वो दाना उगाता है, सब आसना बिल सात बाल, एक दाने से कितने हो गए हैं सात बाल। फी कुल सुम्बुला तिम्मी अतो हब्बा, हर बाल में सौ दाना कितने हो गए 700 कितने हो गए। वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा, अल्लाह जिसके लिए चाहे दुगना तिगना चौगना कर दे, जितना चाहे ज्यादा कर दे, उसके खजाने में कोई कमी। आप एक देते हो बदल में कितना मिलता है, कारोबार नहीं है हालांकि, लेकिन अल्लाह इतना नवाजता है, उसी के दिए हुए में से दिया वही आगे सवाब भी दे रहा है। करम है या नहीं। तिर्मिज़ी शरीफ में हदीस आप हर साल सुनते हैं, अल्लाह ताला ने जब जमीन बनाई हिलने लगी, लम्मा खलकल्लाहुल अर्ध जालत तमीदो, ये जमीन हिलने लगी, जमीन हिलने लगी, अल्लाह ने पहाड़ पैदा कर दिए, माउंटेन, क्योंकि पहाड़ जितना ऊपर होता है उतना ही जमीन का हिलना बंद हो गया। फाद बिहा अलैहा फस्तकरत, उसका हिलना बंद हो गया। सहाबा कह रहा हूं, फरिश्ते बड़े हैरान कि जमीन हिल रही थी, अल्लाह ने पहाड़ बना दिए, ये पहाड़ इतनी मजबूत चीज है, इतनी सख्त चीज है कि जमीन का हिलना बंद हो गया। उन्होंने अर्ज की, या अल्लाह, इन पहाड़ों से ज्यादा सख्त चीज कोई है, तूने बनाई है। अल्लाह ने फरमाया, हाँ मैंने पहाड़ से ज्यादा सख्त लोहा बनाया। लोहे से पहाड़ काट लेते हो या नहीं काट लेते हो, ऊंची तो पहाड़ सख्त है, पहाड़ से ज्यादा सख्त क्या चीज मैंने बनाई है, लोहा। फरिश्तों ने अर्ज की, या अल्लाह, लोहे से ज्यादा भी कोई सख्त चीज है। फरमाया, हाँ आग, आग में लोहा गल जाता है या नहीं है, लोहे से ज्यादा सख्त चीज, या अल्लाह आग से ज्यादा कोई सख्त चीज। फरमाया, पानी, पानी आग बुझा देता है या नहीं है। उन्होंने अर्ज की, या अल्लाह, पानी से ज्यादा कोई सख्त चीज। फरमाया, हवा तूफान ले आती है ना है, जब पानी क्या हाल कर देती है, जब तूफान आता है हवा चलती है पानी में। या अल्लाह इससे भी ज्यादा कोई सख्त चीज है। फरमाया, हाँ क्या है। फरमाया, मेरा मानने वाला आदम की औलाद, मेरा बंदा दाएं हाथ से मेरी राह में खर्च करे और बाएं को पता ना हो, वो इससे ज्यादा सख्त है। जितनी ताकत उसमें है किसी और चीज में, ये सदका बड़ी से बड़ी बला को टाल देता, अल्लाह के गजब को ठंडा करता है। तो हमें सबको अल्लाह की राह में खर्च करने से घबराना नहीं है। याद रहे, अल्लाह ताला तौफीक दे तो हमने खुश दिली से अदा करना है। मसाइल भी बताए, फजाइल भी बताए आपको, और कोशिश की कि कुछ थोड़ा सा आपकी फरमाइशें भी पूरी हो जाएं। अब आप लोग तसल्ली कर लें, किसी को कोई चीज़ पूछनी रह गई हो वो बता देगा तो मैं उसका भी जवाब दे दूंगा। लेकिन ये कि हम सब ने ज़कात अदा करनी, जो मैंने तीन चार ज़रूरी बातें की हैं वो आपको याद हैं। बदअकीदा को देने से अदा नहीं हो। सबसे पहला हक रिश्तेदारों का है। आप किसी को दें देते हुए ज़कात कहना ज़रूरी नहीं, नीयत होना ज़रूरी है। आप तोहफा कह सकते हैं, ईदी कह सकते हैं, बच्चों के लिए खर्चा कह सकते हैं, मगर ऐसी सूरत ना हो कि आपको कोई दुश्वारी हो तो आप नहीं कह रहे हैं। अगर उसने पूछ लिया, आपने कहा लो जी ईदी है, उसने कहा क्या ये ज़कात है, फिर आप छुपा सकते नहीं, मगर उसको पूछना नहीं चाहिए। अल्लाह उसको दिलवा रहा है तो वो खुश दिली से ले और अल्लाह का शुक्र करे, मगर आपको मैंने मसले समझा दिए। अल्लाह ताला हम सबको सही हिसाब करने
और ज़कात देने की तौफीक अता फरमाए। हर कोई अपने अपने हिसाब में देता रहेगा तो दूसरे इलाकों के लिए मसला ही नहीं। अब मिसाल के तौर पर ये एक इलाका है हमारा गुलिस्तान उकाड़वी, इसके लोग इतने जो है सारे मिलके इसी इलाके की ज़रूरत पूरा कर सकते हैं या नहीं कर सकते। इसी तरह हर इलाके वाले कर लें तो किसी को दूसरी जगह जाना ना पड़े, मगर ऐसा नहीं होता। नतीजे में लोग कराची को बड़ा शहर समझकर आते हैं। वाले साहब क़िबला रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत सारे मदरसे बनाए, जहाँ गए मदरसा बनाया। अब वो सारे मदरसों वाले वाले साहब के पास आते थे कराची में कि कराची वाले ज़कात निकालते हैं, वो सफ़ीर भी आते हैं। वाले साहब के पास खामोशी से बहुत से लोग आते थे, सादात भी आते थे, दूसरे आते थे और वो कहते थे हमारी मदद कर दें। तो खामोशी से जो सादात हैं उनकी दूसरे तरीके से और बाकी की मदद, तो कुछ लोग उनके पास पैसे जमा कराते थे, वो बांट देते थे। तो आप लोग जो सुन्नी मदारिस को देना चाहें वो दें, यहाँ मदरसा है। उसके अलावा जो सुन्नी मदारिस वाले आएंगे वो अगर आए होंगे तो बैठ जाएंगे, आप उनकी तसल्ली करके उनको जो ज़कात देना चाहें वो दे लीजिए। जो लोग मेरे पास जमा कराना चाहें कि मैं बांटूं, जो आते हैं उनके पास उनको एतमाद हो वो मेरे पास जमा करा दें। लेकिन आपने सबसे पहले अपने ख़ास रिश्तेदारों का ख्याल रखना जो सबसे करीबी, फिर उसके बाद इसी तरह दर्जा बदर्जा। लोग पूछते हैं मैं फितरा और फिदिया भी बता दूं आपको। आम आदमी जो बाज़ार से आटा लेता है खाता है, चक्की वाला नहीं लेता, बहुत अच्छा वाला नहीं लेता, आम आदमी है लेकिन वो साहिब निसाब है, उसका फितरा या एक रोज़े का फिदिया 140 रुपए या 150 रुपया, 150 कर दे ज़्यादा अच्छा है, ये आम आदमी का। लेकिन अल्लाह ने जिसको वसत दी है, जिसके घर पे दस्तरखान सजता है, वो जौ के हिसाब से दे 320 रुपए, एक आदमी का फितरा भी और फिदिया भी। जिसको अल्लाह ने ज़्यादा दिया है, उनके यहाँ मालूम है चार चार खाने पकते हैं, तो वो खजूर के हिसाब से दे 960 रुपए या 1000 रुपया। और जिसको अल्लाह ने बहुत नवाजा है, पाँच पाँच दस दस खाने, तरह तरह के बर्तन, वो किशमिश के हिसाब से दे 1920 रुपए या 2000 रुपया, एक फितरा और एक फिदिया। ये बता रहा हूँ ये उनके लिए। जिसको किसी को कफ़ारा देना है, कफ़ारे की रकम जो 60 मिस्कीनों का खाना, आम आदमी के लिए 8500, जो थोड़ा बेहतर है उसके लिए 1950, जो और ज़्यादा बेहतर है उसके लिए 57000-58000, और जो बहुत मालदार है उसके लिए 1,15,000 रुपया, ये कफ़ारा है। ये भी आपको बता दिया, आपके सामने ये मसाइल भी रख दिए। ज़िक्र करना है उस मुकद्दस खातून का जो इस्लाम की भी मुसलमानों की भी मोहसिन, मक्का मुकर्रमा में रहने वाली खातून, बेवा है, दो बेटे हैं हिंद और हारिस नाम के, ताजिर है, तिजारत करती है। अरब वाले दौरे जाहिलियत में, उस दौर में जबकि औरत की कोई इज्जत नहीं थी, उस औरत को ताहिरा कह के पुकारते थे। ये हजरत सैयदा खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तिजारत के सफ़र पर निकले, इनको पता चला, ये लोगों को माल देती थी, भेजती थी कि बेच के आओ, नफ़ा कमाओ, मुझे भी दो, खुद भी लो। इन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम भेजा कि अगर आप मेरा सामान लेकर जाएं, मैं दूसरों से आपको दुगना नफ़ा दूंगी। अपने ग़ुलाम को साथ भेज दिया, ग़ुलाम साथ है, मैसरा कहते हैं उसको, वो साथ है। नबी पाक सफ़र कर रहे हैं, मैसरा देख रहा है कि नबी पर धूप नहीं पड़ती, नबी पर बादल साया करते हैं। वो देख रहा है नबी की खुशबू आती रहती है हर वक्त, नबी की शान देख रहा है, उनका किरदार। वापस आकर बताता है कि माल बहुत अच्छा बिका, बहुत नफ़ा हुआ, और सारी बात सुनाता है
حضرت خدیجہ کو نبی پاک پہلے ہی بہت پسند تھے، عزت والے ہیں، شان والے. ان کی ایک سہیلی تھی نفیسہ، اس کے ذریعے پیغام بھیجا. حالانکہ عمر ظاہری طور پر 15 برس زیادہ ہے، 40 برس کی ہو چکی ہیں. پیغام بھیجا، نبی پاک نے فرمایا میرے پاس تو کچھ نہیں ہے، سامان نہیں ہے شادی کرنے کا. نفیسہ نے کہا ان ساری باتوں کو چھوڑیں، آپ صرف ہاں کریں. فرمایا مجھے قبول ہے، نبی کی ان کے ساتھ شادی ہو گئی. وہ حضور کے گھر میں آئیں، حضور کی 6 اولادیں ان سے ہیں. وہ حضرت فاطمہ کی ماں ہے. جنت کی عورتوں سردار 4 خواتین، ان میں حضرت خدیجہ. بخاری میں حدیث موجود کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو شان دی ہے، وہ اپنے زمانے کی سب سے بہترین عورت. میرے دوستو اور بزرگو، نبی کی بیویاں مومنوں کی مائیں ہیں. نبی کی عورتیں کسی اور عورت کی طرح نہیں، قرآن کی گواہی ہے. اس خاتون نے اپنی ساری دولت نبی پہ لگا دی، اپنی ساری زندگی نبی کی خدمت میں لگا دی. مالدار گھرانے کی خاتون مگر نبی کی خدمت کرنے کو سعادت سمجھ رہی ہے. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں میرے پاس حضور تشریف فرماتے، ایک عمر رسیدہ جس کو اب بوڑھی کہتے ہیں نا، عورت آئی. حضور بڑے خوش ہوئے، مسکرا کر اس سے باتیں کرتے رہے، پرانی کوئی یادیں تھیں تازہ کرتے رہے. جب وہ عورت چلی گئی تو میں نے کہا یہ کون تھی؟ اب بڑے مسکرا کے اس سے باتیں کر رہے تھے جیسے کوئی پرانی ہوتی ہے واقفیت، کون تھی یہ؟ فرمایا یہ خدیجہ کی سہیلی تھی. پرانی باتیں اس سے یاد کر رہا تھا، حضرت عائشہ کے منہ سے نکل گیا اب ابھی تک ان کو یاد کرتے؟ مطلب یہ کہ وہ تو بیوہ تھی، میں کنواری آپ کو ملی ہوں، آپ ابھی تک ان کو یاد کرتے؟ میرے آقا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. فرمایا خدیجہ کو کچھ نہ کہنا، جب لوگ مجھے گالیاں دیتے تھے وہ میری داد رسی کرتی تھی. وہ میرے لیے اس وقت، اس کا جب سب نے مجھ سے اپنا ہاتھ روک لیا، اس نے اپنا مال مجھ پہ خرچ کیا. جب لوگ مجھ سے دور ہو گئے اس نے میرے ساتھ اچھا سلوک کیا. اللہ نے اسی کے بطن سے مجھے اولاد دی. اور جبریل امین آتے ہیں، آ کر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی خدیجہ سے فرما دے، اللہ ان کو سلام بھی کہہ رہا ہے اور اللہ فرما رہا ہے ان کے لیے جنت میں موتیوں کا محل بنایا. کتنا ساتھ دیا انہوں نے نبی کا، کتنی قربانیاں دی. ایک تاریخ ہے پورے عرب میں، جس عورت کی شہرت ہو، عزت ہو، اس کی پاکیزگی، وہ نبی کی خدمت کرنے کو اپنی سعادت سمجھ رہی ہے. کیسے بچے تیار ہوئے، اندازہ کریں. گھر کا خیال، نبی کا خیال، دین کے لیے قربانی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ زوجہ محترمہ جب تک رہی حضور نے کوئی اور نکاح نہیں کیا. ان کا فون چھین لو، فوراً چھینو ان کا فون. جو مسجد آ کے فون بند نہیں کرے گا اس کا فون چھین لیا جائے گا. میرے دوستو اور بزرگوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا نکاح نہیں کیا. 25 سال رفاقت. یہ وہ خاتون ہیں جنہیں ہم سب سلام کرتے ہیں، اللہ نے ان کو بڑی شان عطا کی ہے. 10 رمضان المبارک کو ان کی وفات ہوئی. حضور نے اس سال کو ہی غم کا سال قرار دے دیا، عام الحزن. اسی میں آپ کے چچا ابو طالب کی بھی وفات ہوئی تھی. بعضوں نے 35 روز لکھا ہے، فرق ہے دونوں کے درمیان، بعضوں نے کم لکھا ہے. بڑی محترم خاتون، کروڑوں سلام ان پر. اللہ فرما رہا ہے جنت میں محل ہے، نہ اس میں شور ہوگا نہ تکلیف ہوگی. خود بتا رہا، خوشخبری دے رہا ہے کتنی شان والی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کے صدقے ہمیں بخش دے. یوم باب الاسلام، 17 سال کا نوجوان محمد بن قاسم، جس نے
मुल्तान तक इस्लाम के झंडे लहराए। राजा दाहिर, तारीख पढ़ो, जुल्म करने वाले कैसे थे। एक मुसलमान, उसको औरत कहीं से मिल गई, उसने पकड़ ली। उस औरत ने फरियाद की, मुसलमानों मर गए हो। उसकी आवाज पहुंची, वो 12,000 का लश्कर लेकर आया और उसने इस्लाम के झंडे गाड़े। मुहद्दिस उसके साथ आए, मुफस्सिर उसके साथ आए। आज 10 रमदान को यौम बाबुल इस्लाम भी मनाया जा रहा है। इस खित्ते में वो इस्लाम लाए, आज हमें इस खित्ते में इस्लाम को बचाना है। हमने यहाँ पर इस्लाम को तख्त पर सोच के बोलना, सिर्फ नारा नहीं चाहिए, तख्त पर। आपकी हुकूमत, मेरा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, मेरी कोई जाती दुश्मनी नहीं, कोई जायदाद का मसला नहीं, मैं दीन की बात करता हूं। लाहौर में सीनों पर गोलियां चला दी, क्या वो पाकिस्तानी नहीं थे? क्या वो माओ के लाल नहीं थे? तुम्हारे किसी और हादसे में कोई चला जाए, फौरन इमदाद का भी ऐलान करते हो, उनके ऊपर अफसोस भी करते हो। कितने दिन हो गए, आज तक कोई इमदाद का ऐलान हुआ है? कोई अफसोस किया? सिर्फ इतना कहा आपके सरबरा ने कि वो भी अपने। अगर 4 पुलिस वाले मारे गए तो अफसोस है, क्यों मारे गए? कोई एक जान भी क्यों जाया की जाए? मगर तुमने गोली चलाने का हुक्म दिया, बगैर तुम्हारे हुक्म के गोली चल सकती? अब किसने दिया, मैं नाम नहीं ले रहा, ना मुझे मालूम है। जिसने भी दिया, किसी के हुक्म से चली, जिसके हुक्म से चली, अल्लाह उसको वो सजा दे के दुनिया देखे। क्या जुर्म था लोगों का? सिर्फ इतना कह रहे थे, ताजदारे खत्मे नबूवत, इतना कह रहे थे। जो कह रहे थे लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जुर्म था। अगर ये जुर्म है और तुम इसको जुर्म करार देते हो तो तुम पर लानत है। जो नबी का नाम लेने को जुर्म करार देता है उस पर लानत भेजी जाएगी, उसको दुआ दी जा सकती नहीं। पाकिस्तान इस्लाम की बुनियाद पर बना, तुमने भी आकर कहा, खुद तकरीर में आके कहा कि ये वो मुल्क है जो इस्लाम के निजाम के लिए बना। तो यहां नबी के नाम लेने वालों पर गोलियां क्यों चलाई? क्यों उन पर तेजाब फेंका, केमिकल फेंका? तुम्हें नबी के दीवाने अच्छे नहीं लगते ना? तुम कहते हो गैर नाराज हो जाएंगे। सुनो, तुम्हारी किस्मत ही यही है, तुम गैरों को राजी करो। ये हम गुलामों की किस्मत है जो नबी को राजी करते हैं। हमने बता दिया। ये नारा कभी ये ना समझना कि ये किसी तहरीक का, किसी जमात का है, ये हर मुसलमान का नारा है और 12 महीने का नारा है, उम्र भर का नारा है। समझ आई? तो जनाब, आपने खुद मुआयदा शिकनी की थी, क्यों किए थे वादे? 2 मरतबा आपने इस्लामाबाद के धरने में तहरीरी वादे किए, वजीरों ने दस्तखत किए, उसमें एक वजीर सुन्नी भी कहलाते हैं, कादरी भी कहलाते हैं, शर्म ना आई उसको भी, अल्लाह उनको हिदायत दे। आपने दस्तखत किए, नहीं कर सकते थे तो क्यों किए? आपने सोचा होगा वक्त गुजारो, इनको इस वक्त जनाब उठाना है तो लिहाजा वादा कर लो, बाद में कुछ दे दिला के या जोर दिखा के ताकत आजमा के हटा देंगे। जब नीयत में खोट था तो फिर पता चल गया ना, 5 महीने तक सोते रहे, लेकिन गुलामाने रसूल ने बता दिया खाए बगैर जिंदा रह सकते हैं,
नबी की इज्जत बचाए बगैर नहीं रह सकते, उस पर हरफ आए वो गवारा नहीं है। नबी के फिदाई निकले तो मैं समझ आ गई कि अब तुम्हारे लिए मुश्किल। तो जब हमने यहाँ पर हड़ताल का ऐलान किया तुम्हें एहसास हुआ कि दबाव पड़ रहा है, फिर मुज़ाकरात शुरू किए। ये मुज़ाकरात तुम 5 महीने पहले भी कर सकते थे। आपने वज़ीर आज़म साहब, आपने जो सेकंड ट्वीट की थी जिसमें आपने कहा कि होलोकास्ट की तरह इसके लिए कानून बनवाया जाए, आप यही बतौर करारदाद कौमी असम्बली में पेश कर सकते थे। 5 महीने का टाइम था, आपने नहीं किया। आप किसी से, अपने वजीर से करवा सकते थे, नहीं। अब भी की है तो प्राइवेट मेंबर से करवाइए। क्यों? आपसे गैर नाराज ना हो जाए, आप बच जाएं कि प्राइवेट मेंबर ने की है। ये हेरा फेरियां क्या अल्लाह नहीं देख रहा? किसको धोखा दे रहे हो तुम? नबी की इज्जत के लिए जुर्रत नहीं रखते? हम नबी के नाम पर जान कुर्बान करने का जज्बा रखते हैं। और हम तुम्हें बता देना चाहते हैं, इस मुल्क में जब तक एक मुसलमान सच्चा जिंदा है वो नबी के नाम पर तुम्हें कोई ऐसा काम नहीं करने देगा जो नबी की शान के खिलाफ हो। यहाँ अगर नबी की इज्जत की बात करोगे तो चलोगे, वरना कई फिरौन आए, कई नमरूद आए, कई यजीद आए, गए। जो रहा तो नाम हुसैन का, जिसे जिंदा रखती है करबला। हम सुन्नी हैं, हम मुसलमान हैं, हम नबी के गुलाम हैं। तुम जिसके गुलाम हो उसकी गुलामी करो, हम नबी की गुलामी करें। किस मुंह से जाओगे अल्लाह के पास? आयत पढ़ रहे हो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन और कह रहे हो कि फलाना नाराज हो जाएगा, तो तुझे रब पे भरोसा क्या है? राज़िक अल्लाह है या कोई और? सुनो, हम पूरी दुनिया को कहते हैं हम किसी से लड़ना नहीं चाहते, लेकिन कोई हमारे नबी के खिलाफ बात करे हम सह सकते? आलमी अदालत कानून बनाए नबी की इज्जत का। होलोकास्ट को अगर बनाया है तो होलोकास्ट का तो इतना मामला नहीं, नबी का मामला। हम तो ना हजरत ईसा को गलत कहेंगे ना हजरत मूसा को, हम तो हर एक का अदब करते हैं। ये लोग कहते हैं जी मगरिब के लोग जो हैं वो दीन से ज्यादा कोई ताल्लुक नहीं रखते, तो वो दीन से ताल्लुक नहीं रखते तो गुस्ताखी क्यों कर रहे हैं? उन्हें मुसलमानों से नफरत क्यों है? अगर दीन से उनका कोई ताल्लुक नहीं है तो वो दीन की दुश्मनी की वजह से ही तो कर रहे हैं ये। आप कहते हैं जी, अभी ताज़ा ताज़ा एक वाकया हुआ, किसी ने कौमी असम्बली के स्पीकर को कह दिया जूता उठा के मारूंगा, तो उस पर बात की जा रही है कि माफ़ी मांगो। ओ, स्पीकर की इज्जत ज़्यादा है या मेरे नबी की इज्जत ज़्यादा है? कहाँ ये स्पीकर और कहाँ की स्पीकरी? तुम्हें समझ आ गई ना, तुम्हारे ऊपर कोई हाथ रखे तो तकलीफ़ होती है। तुम्हें स्पीकर की इज्जत प्यारी, तुम्हें जिसकी चाहे इज्जत प्यारी, हमें नबी की इज्जत प्यारी। और हम उस पर कोई मुफाहिमत, कोई मुसालेहत, कोई मुदाने मुदाहिनत कर सकते नहीं। जिएंगे तो नबी के लिए, मरेंगे तो और नबी के लिए मर गए तो हमेशा के लिए जिंदा रहेंगे। मरना है ना एक दिन, उनके नाम पे जान चली जाए, इससे बड़ी सआदत की कोई बात हो? आप कहते थे छोटा सा तबका, देख लिया छोटा तबका, जनाजा भी देख लिया, अभी आपने धरना भी देख लिया, तसल्ली हुई या और दिखाएं आपको? आपको देखना है छोटा सा तबका कितना है और इसकी जुर्रत कितनी है। आपको नबी के गुलामों से कभी वास्ता नहीं पड़ा। ये वो लोग नहीं है, ये वो नशा नहीं जिसे तुरशी उतारते, ये नबी के इश्क का नशा है, ये उतरने वाला नहीं है। जिएंगे तो इंशाल्लाह नबी के लिए। हमारा कहना जमीनो जमा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए,
चुनी नो चुना तुम्हारे लिए बने दो जहां, दहन में जबां तुम्हारे लिए, बदन में है जान तुम्हारे लिए, हम आए यहां तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए, और ये कहते हुए उठे सबसे औलाओ लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम नबी के गुलाम हैं, नबी की गुलामी में रहना चाहते हैं। पाकिस्तान में सेकुलरिज्म लाने की, बेदीनी इल्हाद लाने की कोई कोशिश ना करो। सुन लो, हम अहले सुन्नत व जमात पर अमन हैं। हमारे बड़ों ने पाकिस्तान बनाया, हम इंशाल्लाह इसकी रखवाली करेंगे। तुम लोगों की हकूमतें आती जाती है, 400-500 जो हो ना तुम लोग असम्बलियों के मेंबर और मुख्तलिफ पार्टियों के, ये 400-500 तुम लोग अदली बदली रहो। हमने ये वतन बनाया, इंशाल्लाह इसकी हिफाजत करेंगे। और यहाँ नबी का झंडा, यहाँ सर बुलंद होगा तो नबी का झंडा। हम कोई और झंडा यहाँ चलने नहीं। आप कहेंगे तुम हो कौन, तो हम नबी के गुलाम हैं। हमारे पास हथियार नहीं, लोहे के बंदूक नहीं है, गन नहीं है, हमारे पास नबी के इश्क का हथियार है, नबी की मोहब्बत का हथियार है, और कोई इसके सामने ठहर सकता नहीं। अल्लाह ताला इस वतन से इन बलाओं को दूर करे। जिस किसी ने ख़त्म नबूवत के खिलाफ, जिस किसी ने नामूस रिसालत के खिलाफ, जिस किसी ने नबी के आशिकों के खिलाफ, जितने शामिल हैं, जिस इदारे के शामिल हैं, अल्लाह उन सबको तबाह बर्बाद फरमा। और जिन्होंने नबी के गुलामों के सीने छलनी किए हैं, अल्लाह इनकी नस्लें बर्बाद कर। तुम्हें दुआ नहीं मिलेगी, तुम्हें बददुआ ही मिलेगी। हाँ, क्योंकि हम नबी के दुश्मन के लिए खैर मांग सकते। अल्लाह ताला इस वतन को सलामत रखे, इस वबा को, कोरोना को दूर फरमाए। आप लोग